أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها سبيله ذلكم وساكم به لعلكم تتقون وقال النبي صلى الله عليه وسلم يأتي على الناس زمانا الدجالون وكذابون يأتوكم من الأحاديث بما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم فإياكم وإياهم لا يضلونكم ولا يفتنونكم رواه مسلم محترم سامعین دور دراز سے آئے مہمانان گرامی آج کا یہ پروگرام جو راہ حق کے عنوان سے منعقد کیا گیا ہے انشاءاللہ فضیلت الشیخ جلال الدین صاحب قاسمی اس عنوان کے تحت
कुरान और हदीस की रोशनी में हमारे सामने मुफीद बातें रखेंगे। आप हजरात से मैं फिर एक बार इल्तिमास करता हूं कि आप अपनी अपनी जगह अपनी अपनी नशिस्तें महफूज कर लें और दिल की गहराई से पूरी तवज्जो के साथ इनका खिताब समाप्त फरमाएं। सबसे पहले मैं इस प्रोग्राम के आगाज के लिए तिलावत कलाम पाक के लिए अजीजम हबीबुल्ला मोहम्मद कलीम को आवाज दूंगा कि वो आए और इस मुबारक और मुकद्दस मजलिस का आगाज तिलावत कलाम पाक से फरमाए। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Yeah।
जो लोग अजमतों के दीन पे कुर्बान हो गए वो लोग अपने दौर की पहचान हो गए, मगर अफसोस के हम ही भूल गए राहे मुस्तकीम, बस टोपियां लगा के मुसलमान हो गए। इसलिए आज़म करना है कि नई सोच को नया इंकलाब देना है, हर इख्तिलाफ को मिट्टी में दाब देना है। बहुत ही जुल्म किए सीनों में नफरतें लेकर, हजारों मर गए दिल में कुदूरतें लेकर, बहुत मकाचक जले पर रोशनी न हुई, तबाह हो गए सबकत में लेकिन दुश्मनी कम न हुई। अब आओ मिल के मसाई का हल निकाला जाए, जो कश्ती डूब रही है उसको संभाला जाए। मैं फजीलत शेख जनाब जलालुद्दीन साहब कासमी से बसत एहतराम करता हूँ, अर्ज इल्तिमास करता हूँ कि जो उन्वान राह हक इस मुकद्दस और मुबारक मजलिस के लिए मुंतखब किया गया है, कुरान और हदीस की रोशनी में हमारे सामने इस उन्वान की वजाहत पेश करें। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم नमाए कराम मोहतरम बुजुर्गो नौजवान भाइयों प्यारे बच्चों खवातीन इस्लाम खुतबे मसनूना के बाद मैंने सूरह फातिहा की एक इंतहाई अहम आयत करीमा तिलावत की। इसका सादा सा तर्जमा जहन नशीन करें कि हमको सिरात मुस्तकीम की हिदायत दी। एक बात जहन नशीन करें कि इंसान पर अल्लाह की इतनी नेमतें हैं कि उन नेमतों को शुमार नहीं कर सकता। सूरह इब्राहिम में अल्लाह ने इरशाद फरमाया वइन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, अल्लाह की नेमतों को तुम क्या शुमार करो। अगर तुम अल्लाह की एक नेमत
को शुमार करना चाहो, उसका शुक्रिया अदा करना चाहो, तो तुम उसको शुमार नहीं कर सकते, उसका शुक्रिया अदा नहीं कर सकते। एक नेमत के अंदर पता नहीं कितनी नेमतें होती। इसी वजह से यहां इस आयते करीमा में नेमत को सिंगुलर जिक्र किया गया, प्लूरल नहीं है। नेमत मानी नेमत, एक नेमत। एक बात पर गौर कर ले कि इंसानी जिंदगी का मदार सांस की आमद और रफ्त। सांस अंदर ना जाए तो आदमी मर जाए, और अगर यही सांस जिसको हम हवा कहते हैं अंदर गई है वहीं रुक जाए, बाहर ना निकले, तब भी आदमी मर जाएगा। एक नेमत में दो नेमत में तो यही नजर आ रहा है, जिस नेमत के ऊपर इंसानी जिंदगी का मदार है, और ये नेमत अल्लाह फ्री में इंसान को दे रहा है, इसकी वैल्यूएशन, इसकी कदर कीमत जरा उस आदमी से पूछो जिसे आईसीयू के अंदर दाखिल किया जाता है। ये तशखीस और ये इलाज कितना कॉस्टली होता है, ये किसी के ऊपर बख्शी नहीं है, जिसे अल्लाह आपको फ्री में अता कर रहा है। तो इंसानी जिंदगी का मदार सांस की आमद और रफ्त। हवा अंदर न जाए आदमी मर जाए, और अंदर जाकर वहीं रुक जाए, बाहर न निकले, तो भी आदमी मर जाए। एक ही चीज में दो चीजें, एक ही नेमत में दो नेमत है। बदन इंसानी के अंदर हाथ की कितनी अहमियत है, किसी हैंडलेस को देख करके अंदाजा लगा ली। इंसानी जिंदगी में इंसान के पैरों की क्या अहमियत है, किसी लेगलेस आदमी को देख करके अंदाजा लगा ली। बदन इंसानी के दिमाग की कितनी अहमियत है, किसी पागल को देखकर अंदाजा लगा ली। कि अल्लाह की नेमतें बेशुमार हैं, पहली चीज। दूसरी चीज, हर नेमत अपनी जगह पर इंतहाई अहम है। पहली चीज नशीन की जाए कि अल्लाह की बेशुमार नेमतें इंसानों के ऊपर हैं। दूसरी बात, हर नेमत अपनी जगह पर इंतहाई अहम है, किसी नेमत को गैर अहम नहीं कहा जा सकता। अब सवाल यह है कि अल्लाह की इन तमाम नेमतों में सबसे बड़ी नेमत, के उससे बड़ी नेमत कोई हो ही नहीं सकता, वो क्या है? वो नेमत हिदायत जी। उसी नेमत हिदायत को मांगने की सूरह फातिहा के अंदर यह दुआ सिखलाई गई। यही वजह है कि अगर कोई इमाम और कोई मुक्तदी नमाज में सूरह फातिहा पढ़कर ये दुआ न मांगे तो उसकी नमाज नहीं होती। गरीब दलील यह हदीस से फातिहा وعن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبح فثقلت عليه القراءة فلما انصرف قال إني أراكم تقرؤون وراء إمامكم قال قلنا يا رسول الله إي والله قال لا تفعلوا إلا بأم القرآن فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها رواه الترمذي في كتاب الصلاة حضرت امام الترمذی اس پوری حدیث کو ایسے ہی ترمذی شریف کتاب الصلاة کے اندر لائے جاؤں انہوں نے نماز کا چیپٹر باندھا ہے وہاں یہ حدیث موجود ہے اور راوی حضرت عبادہ بن سامت حضرت عبادہ فرماتے ہیں
कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह की नमाज पढ़ाई, सल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह यानी नमाज फजर की। अब आप जोर जोर से करात कर रहे हैं जहरी नमाज, पीछे सहाबे इकराम भी जोर जोर से करात कर रहे हैं, इस तरह आपके ऊपर करात करना भारी हो गया। इसलिए कि कोई आदमी जोर से करात कर रहा हो, पीछे भी लोग जोर जोर से करात कर रहे हो, तो जाहिर है कि डिस्टर्ब तो होगा ही, वो आदमी उसकी करात की सेंटेंस होगी, डिस्टर्ब हो जाएगी। जो तू आपने नमाज खत्म की, फलम्मन सराफा, जब आप सलाम फेर कर मुक्तदियों की तरफ मुड़े, देखिए नबी की एक सुन्नत यह भी है कि दोनों तरफ सलाम फेरने के बाद मुक्तदी को किबला रू नहीं बैठना चाहिए, बल्कि मुक्तदियों की तरफ मुंह करके बैठना चाहिए। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत थी। हम ये देखते हैं कि इमाम सलाम फेरने के बाद भी किबला रू ही बैठा रहता है। या देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम फेर कर जब मुक्तदियों की तरफ मुड़े तो आपने पूछा इन्नी अराकुम तकरहूना वरा इमामकुम, जाहिर है कि आप मुक्तदियों की तरफ मुड़े तभी तो आप पूछ रहे हैं कि आप पीठ के पीछे ही से पूछ रहे हैं। आपने पूछा क्या तुम लोग अपने इमाम के पीछे पढ़ते हो? قال رابی کہتے ہیں قلنا, ہم تمام صحابہ نے کہا یا رسول اللہ ای واللہ, اللہ کی قسم ہاں ہم آپ کے پیچھے پڑھتے ہیں۔ آپ نے فرمایا جہری نماز میں لا تفعلوا الا بام القران فانه لا صلاه لمن لم يقرا بها, جہری نمازوں میں جس میں زور سے قرات کی جا رہی ہو तुम सिर्फ सूरे फातिहा पढ़ लिया करो, इसलिए कि जो आदमी सूरे फातिहा नहीं पढ़ता उसकी नमाज नहीं होती। फइन्नहु ला सलाते लिमन लम यक्रा बिहा, देखिए यहां मुक्तदियों से आप कह रहे कि तुम्हारे ऊपर भी सूरे फातिहा पढ़ना वाजिब है। कितने लोग हैं जो इमाम के पीछे सूरे फातिहा नहीं पढ़ते हैं, बताइए इस हदीस की रूह से तो उनकी नमाज ही नहीं होती। इसलिए कि इस सूरह करीमा में एक ऐसी दुआ है जो दुआ सबसे बड़ी दुआ है, इससे बड़ी दुआ और कोई हो ही नहीं सकती। अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत की तलब की दुआ है, नेमत हिदायत की दुआ है, नेमत हिदायत के हुसूल की दुआ है। इसका मतलब जिस आदमी ने यह सूरह नहीं पढ़ी, ये आयत करीमा उसने नहीं पढ़ी, तो सबसे बड़ी दुआ से महरूम रह गया। और यही वजह है कि जैसे ही इमाम वलद वालीम बोलता है इस आयत करीमा के बाद, इसलिए कि दुआ तो यहीं से शुरू हो रही है, एहदिन सिरात मुस्तकीम से, उससे पहले तो अल्लाह की तारीफ है, दुआ यहीं से शुरू हो रही है। और जैसे दुआ खत्म होती है आमीन जोर से कहने के लिए कहा गया, खुद नबी ने जोर से आमीन कहा। दलील दलील ये हदीस पाक है, वान वाइल इब्न खुजरी रजी अल्लाह तआला अनु अन्नहु सल्ला खल्फ रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजहर बी आमीन व सल्लम अन यमीनिही व अन यसारिही حتى رأيت بياض خدي رواه ابو داود في كتاب الصلاه। हजरत इमाम अबी दाऊद इस हदीस पाक को ऐसे ही किताब सलात के अंदर लाए, अबू दाऊद शरीफ जहां पर नमाज का चैप्टर है वहां यह हदीस आप देख सकते हैं, रावी हजरत वाइल इब्न हुजर है। हजरत वाइल इब्न हुजर फरमाते कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ी, आपने वलद दौलीन कहा, इसलिए कि एक दुआ शुरू है एदिन सिरात मुस्तकीम, ऐ अल्लाह हमें सिरात मुस्तकीम की हिदायत दे। ये उन लोगों का रास्ता है जिन पर चलने वालों के ऊपर तेरा इनाम हुआ, और जो लोग भटक गए उनके रास्ते पर हमें न चलाना, जो लोग गुमराह हो गए उनके रास्ते पर हमें मत चलाना, जिनके ऊपर तेरा गजब हो गया उनके रास्ते पर हमें मत चलाना। जैसे ही वलम्बा लीला आपने कहा फजहरा बे आमीन, आप
نے زور سے آمین کہی. اب ظاہر ہے کہ امام زور سے آمین کہہ رہا, فجہر بے آمین, آمین زہر سے کہی گئی اور پیچھے مقتدیوں نے جہر سے آمین کہی. اور ایک بات اور بولتا ہوں, یہودی لوگ اس کلمے کے اوپر بہت چڑھتے تھے. کیا کہ دیکھو مسلمان کیا مانگ رہے ہیں, اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہدایت مانگ رہے ہیں, اہدنا الصراط المستقیم, اور اس کے اوپر زور سے آمین کہہ رہے ہیں. آمین کا مطلب ہے اللہ اس دعا کو قبول فرما. زور سے آمین جب کہتے تھے, اگر باہر یہودی جاتے تھے سن لیتے تھے تو حسد کے مارے جل جاتے تھے. دلیل یہ حدیث پاک, وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما حسدتكم اليهود ولا شيء ما حسدتكم على السلام والتأمين, رواه ابن ماجہ فی کتاب اقامت الصلاۃ وسننها, حضرت امام ابن ماجہ, ابن ماجہ شریف اٹھائیے. اور جہاں انہوں نے نماز کا چیپٹر باندھا ہے اقامت الصلاۃ کا, امام ابن ماجہ شریف کے اندر یہ روایت اسی طریقے سے لایا ہے. اور اس روایت کی راویہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, دیکھو یہودی تم سے بہت حسد کرتے ہیں لیکن سب سے زیادہ دو باتوں پر حسد کرتے ہیں. ما حسدتکم الیہود علی شیء, ما حسدتکم علی السلام والتامی, ویسے تمہاری ہر ادا کے اوپر انہیں حسد رہتا ہی ہے لیکن سب سے زیادہ وہ حسد دو چیزوں پر تم سے کرتے ہیں. ایک, جب تم السلام علیکم کہتے ہو, السلام جب کہتے السلام علیکم, دوسرا کہتا وعلیکم السلام. اللہ اکبر, کتنا پیارا کلمہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت کو ایمان کی بنیاد قرار دیا ہے, اور اس محبت کو حاصل کرنے کا ایک طریقہ بتایا. آئیے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں, اس حدیث پر بھی رک رہی ہے, اس حدیث پر بحث باقی ہے, وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں. حدیث اس طرح, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم افشوا السلام بینکم, رواہ مسلم فی کتاب الایمان. حضرت امام مسلم, مسلم شریف جہاں انہوں نے ایمانیات کا چیپٹر باندھا ہے, کتاب الایمان کے اندر یہ روایت موجود ہے, اور اسی طریقے سے پوری روایت لائے. میں حدیث پوری پڑھنے کا قائل ہوں, میں آئے بائیں شائع کرنے کا قائل نہیں ہوں, لفادی کرنے کا, خالی بولتے جاؤ بولتے جاؤ بولتے جاؤ, نہیں, میں صرف رسول اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بات کہہ کے اٹھ جاتا ہوں, بقیہ ذمہ داری آپ کے اوپر. تو یہ روایت پوری کی پوری پڑھ دی گئی, امام مسلم اس کو کتاب الایمان میں لائے. ترجمہ, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تم لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک کہ ایمان والے نہ ہو جاؤ. اللہ اکبر, ایمان کے بغیر جنت میں داخلہ ہو ہی نہیں سکتا. اگر جنت میں داخل ہونا تو ایمان ضروری ہے. اچھا, ولا تؤمنوا حتى تحابوا, اور تمہارا ایمان کامل نہیں ہو سکتا جب تک کہ تم آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرو. اور سنو, میں تمہیں ایسی چیز نہ بتا دوں کہ وہ کر لو تو آپس میں ایک دوسرے سے محبت ہونے لگے. صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے رسول ضرور بتائے گا. آپ نے فرمایا افشوا السلام بینکم, تم اپنے درمیان سلام کو رائج کرو. یعنی ہر آدمی چاہے پہچانتا ہو کسی کو یا نہ پہچانتا ہو, مسلمان نظر آئے السلام علیکم, اور سننے والا اس کا جواب دے وعلیکم السلام, اس سے اچھا کر کے دے وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ, یا ویسے ہی لوٹا دے. مجھے بات آئی, اب آپ دیکھ رہے ہیں. کبھی آپ نے اس کلمے کا مطلب سمجھا ہے؟ دنیا میں کسی مذہب کے ماننے والوں کے پاس یہ کلمہ نہیں. انگریز جب صبح کسی سے ملتا ہے یا کسی کے گھر جاتا ہے تو بولتا گڈ مارننگ, دوپہر کے وقت کسی سے ملتا ہے یا کسی کے گھر جاتا ہے بولتا گڈ نون, سہپہر کے وقت کسی سے ملتا ہے یا کسی کے گھر جاتا ہے بولتا ہے گڈ آفٹر نون, شام کے وقت ملتا ہے تو بولتا ہے گڈ ایوننگ, رات کے اندر ملتا ہے تو کہتا ہے گڈ نائٹ, جسو جاتا گڈ نائٹ. اچھا, لیکن یہ کلمہ بڑا عجیب ہے. ایک آدمی اپنے ایک دوست کے یہاں گیا, وہاں اس کی ماں کا انتقال ہو گیا, جاتے ہی اپنے دوست سے کہتا ہے گڈ مارننگ, وہ جوتے سے مارے گا, یہاں کیا گڈ ہے, یہاں تو پوری کی پوری مارننگ بیڈ ہے, میری ماں مر گئی. لیکن کوئی آدمی اگر
मुसलमान है उसके घर जाता है, कहता सलाम अलैकुम, अल्लाह सलामती हो तुम्हारे पूरे घर वालों के ऊपर, सलामती हो तुम्हारी दुकान पर, सलामती हो तुम्हारे घर के ऊपर, सलामती हो तुम्हारी इस मैयत के ऊपर। मैयत के आते भी तो इतना प्यारा कलिमा मुलाकात का दुनिया में किसी मजहब के मानने वाले के पास मौजूद नहीं है। तो जब एक मुसलमान एक मुसलमान से मिलता है, कहता सलाम अलैकुम, दूसरा जवाब देता वालेकुम सलाम, तू खैरियत से रहे, तू सलामती दे रहे, तेरे बाल बच्चे सलामती दे रहे, तेरी बीवी सलामती के साथ रहे, तेरे माँ बाप सलामती के साथ रहे, तेरे घर बार सलामती के साथ रहे, तेरी दुकान सलामती के साथ रहे, तेरी दुआ। तो जब ये मंजर यहूदी देखता है, एक अस्सलाम वालेकुम कहता है, दूसरा वालेकुम सलाम कहता है, तो जल जाता है। हसद क्यों आए? एक तो सलाम से, असलाम जोर से किया जाता है, ये जो हाथ उठाकर एक दूसरे से सलाम किया जाता है ये सलाम नहीं है। जो लोगों ने ईजाद कर रखा है, किसी ने सलाम किया तो उसने हाथ उठा दिया, उसने मुट्ठी घुमा दी, ये सलाम नहीं है, तो सलाम नहीं कहते। सलाम इस कलमे का नाम है जो सलाम करने वाला अपनी जबान से अदा करता है, जवाब देने वाला अपनी जबान से अदा करता है, उसको सलाम कहते हैं। तो इसको सुनकर के यहूदी जल जाता है। एक चीज तो ये बहुत हसद करता है इसके ऊपर, जाहिर है कि सलाम जोर से किया जाता है, सुनेगा तभी तो हसद करेगा कि सलाम धीरे से किया जाता है। और दूसरे वक्त आमीन, और जब तुम आमीन बोलते हो, आमीन कब बोला जाता है? अरे जोर से बोलेगा तभी ना यहूदी सुनेंगे और उसके ऊपर हसद करेंगे, धीरे से बोलेंगे तो यहूदी सुनेगा नहीं, हसद नहीं करेगा। तो यहूदी तुम्हारी हर अदा के ऊपर हसद करते हैं, मगर दो चीजों के ऊपर सबसे ज्यादा हसद करते हैं, एक तो अलस्सलाम व तामीन, सलाम के ऊपर, और जब तुम नमाज में जोर से आमीन कहते हो। अगर जोर से आमीन न कहे तो यहूदी सुनते कैसे और उस पर हसद क्यों करते? और आमीन का मतलब होता है अल्लाह इस दुआ को कबूल फरमा। ये वाहिद दुआ है जिसके ऊपर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर खास आमीन कहने के लिए हुक्म दिया है, और आमीन बोला जाता है। कोई ना कोई बात तो जरूर है, इसलिए कि इसमें सबसे बड़ी नेमत अल्लाह से मांगी, नेमत हिदायत। ये ऐसी चीज है कि अल्लाह जिसे दे दे उसे ही मिलती है, हमारे रसूल भी नहीं दे सकते। अगर कोई रसूल चाहे और या हमारे रसूल चाहे तो किसी को हिदायत नहीं दे सकते जब तक अल्लाह ने चाहे। दलील दलील यह हदीस से पाक वा नबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمه قل لا اله الا الله اشهد لك بها يوم القيامه قال لولا فانزل الله تعالى انك لا تهدي ما احببت ولكن الله يهدي من يشاء رواه مسلم في كتاب الايمان حضرت امام مسلم اس حدیث سے پاک ویسے کتاب الايمان میں لایا ہے راوی حضرت ابو ہریرہ ہے اس روایت کا پس منظر یہ ہے یہ پوری کی پوری روایت میں نے عربی میں پڑھ دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت ابو طالب मरने का वक्त करीब आ गया, बिस्तर पर लेटे हुए हैं, लोग आ रहे हैं मिलकर जा रहे हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आए, सिरहाने बैठ गए। कहा कि चचा एक बात बोलनी है। कहा कि बोले मेरे बच्चे। चचा को अपने भतीजे से बहुत मोहब्बत, भतीजे को अपने चचा से बहुत मोहब्बत जी, और ये मोहब्बत नबी की अपने चचा से कुरान से साबित है, हदीस भी देखने की जरूरत नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चचा ले नहीं, अपने चचा से बोले एक बात बोलनी है, आप दुनिया से जा रहे हैं ना, कुल ला इलाह इल्लल्लाह, आप ला इलाह इल्लल्लाह बोल दीजिए। कहा कि मेरे बच्चे इसका फायदा, कहा कि अशहदु लका बिहा यौमल कयामा, इसी कलमे की वजह से मैं कयामत के दिन गवाही दूंगा। एक नुक्ता और मालूम हुआ,
कि बगैर ईमान के आदमी जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता। सवाल पैदा हुआ ईमान कैसे लाया जाए, इस हदीस में बता दिया गया कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह आदमी पढ़ ले तो ईमान वाला हो जाता है। ये देखिए, कुल ला इलाहा इल्लल्लाह, आप ला इलाहा इल्लल्लाह बोल दीजिए। मेरे बच्चे इसका फायदा कहा कि अशहदु लका बिहा यौमल कियामा, इसी कलमे की वजह से मैं कयामत के दिन गवाही दूंगा। इसका मतलब ये कलमे तौहीद है, अगर ये कलमा लेकर नहीं गया है। और एक बात याद रखिए, सिर्फ जबान से कह देना काफी नहीं है, बड़े शराइत है इस कलमे के। ये कलमा कलमे तौहीद है। आप कह दीजिए ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं इसी कलमे की वजह से कयामत के दिन गवाही दूंगा कि आप ईमान वाले थे, और अल्लाह आपको बख्श देगा। ताकि मेरे बच्चे जिंदगी भर तो मैं कुफर के ऊपर जमा रहा, अब आखिर में अगर मैं तेरी बात मान लूं तो लोग ये कहेंगे कि घबराहट या डर की वजह से इसने इस्लाम कबूल किया है। मेरे बच्चे जिंदगी सारी कटी इश्क बुता में मोमिन, आखिरी वक्त में क्या साथ मुसलमान होंगे। मेरे बच्चे मुझे नार पसंद है, आर पसंद नहीं। लौला को अय्यरनी कुरैश यकूलून, ये कुरैश के लोग मुझे आर दिलाएंगे कि डर के मारे मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है। मेरे बच्चे मुझे नार पसंद है मगर आर पसंद नहीं। आपको रूहानी तकलीफ पहुंची कि मेरा चचा जिससे मैं बड़ी मोहब्बत करता था वो मर गया और अपने बाप दादा के दीन में मर गया। मेरे कलमे के ऊपर नहीं मरा, तौहीद के ऊपर नहीं मरा, मेरी रिसालत के इकरार पर नहीं मरा। और कहां पहुंच गए इस कलमे का इकरार ना करने की वजह से। अभी हदीस पर रुके रहिए, अभी बहस बाकी है। ये गए कहां इस कलमे का इकरार ना करने की वजह से, कहां गए ये हदीस। हदीस इस तरह वान इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال احبن اهل النار عذابا ابو طالب وهو منتعل بنارين يغلي منهما دماغه رواه مسلم في كتاب الايمان। हजरत इमाम मुस्लिम इस हदीस पाक को पूरी की पूरी, मैं हदीस का टुकड़ा भी नहीं पढ़ता, मैं पूरी रिवायत कान के साथ पढ़ता हूं। ये हदीस है कहां वो पूरी की पूरी बताता हूं, और टैली करके देख ले आदमी हदीस कहां तो वही मिलेगी उसको। ये हदीस इमाम मुस्लिम किताबुल ईमान में है, रावी हजरत इब्न अब्बास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा मोहतरम के बेटे। हजरत इब्न अब्बास फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेश किया हुआ कलिमा अबू तालिब ने कबूल नहीं किया, वो जहन्नम में डाल दिए गए और उनको सबसे हल्का अजाब जहन्नम में दिया जाएगा। अहवन अहवन माने सबसे हल्का, अहवन अहलिन नार अदाबन अबू तालिब, अबू तालिब को सबसे हल्का था क्या, वह मुंतइल बिन अलैन, नारैन माने दो जूतियां पहना दी जाएंगी उनको आग की, जिससे उनका दिमाग इस तरह खोलेगा जैसे किसी केटली के अंदर कोई चीज रख करके उसे आग के ऊपर रख दिया जाए। आग की हरारत की वजह से केटली का जो कंटेंट है वो खोलने लगता है, इसी तरीके से जूतियां पहनाने की वजह से आग की उनका भी दिमाग इसी तरीके से खोलेगा। देखो उनके चचा जहन्नम में पहुंच गए, अल्लाह क्यों, इसलिए कि वो कलमा लेकर नहीं गए जो नबी ने पेश किया था। तो आयत करीमा नाजिल हुई आपके दिल गिरफ्तार होने पर, अफसोस करने पर, फअंजल अल्लाह तआला, ये आयत करीमा कहां है, इन्नक ला तहदी मन अहबबत वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, सूरह कसस में है कि ऐ हमारे हबीब आप क्यों दिल गिरफ्तार हो रहे हैं, बेशक आप हिदायत नहीं दे सकते, इन्नक ला तहदी, आप हिदायत नहीं दे सकते किसको, मन अहबबत, जिससे आप मोहब्बत कर रहे हैं। देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोहब्बत है अपने चचा अबू तालिब से, मोहब्बत के बावजूद ये हिदायत अपने चचा को नहीं दे सके। एक नुक्ता और मिला, बाज लोग कहते हैं हम नबी से मोहब्बत करते हैं, अरे ये तो छोटी बात है, बड़ी बात तो ये कि नबी किसी से मोहब्बत करे। अब बताइए नबी को अपने चचा अबू तालिब से मोहब्बत है, नबी की ये मोहब्बत हजरत अबू तालिब के कुछ काम ना आई, इसलिए कि उनके पास तौहीद सही नहीं थी, तौहीद लेकर नहीं गए। तो
आदमी ये दावा करे मैं नबी से मोहब्बत करता हूँ, या मामला ये कि अल्लाह कह रहा है कि मेरा नबी उससे मोहब्बत करता था, लेकिन चूंकि नबी की बात नहीं मानी उसने, वो जहन्नम में चला गया और अल्लाह हमारे हबीब आप हिदायत नहीं दे सकते उसको जिससे आप मोहब्बत करें, वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, अल्लाह जिसे चाहे उसे नेमत हिदायत से नवाजता है। लिहाजा दलील सामने आ गई और दावा साबित हो गया कि ये ऐसी नेमत है जिसे नबी भी चाहे तो नहीं दे सकता, अगर अल्लाह की तौफीक ना हो अल्लाह किसी को यह नेमत ना देना चाहे, ये इतनी बड़ी नेमत है कभी नहीं दे सकता। देख रहे हो आयत करीमा खुद शाहिद है, अदल इतनी बड़ी नेमत। तो सबसे बड़ी नेमत नेमत ही है। यही रुक कर एक और अहम बात जान ले, वो हिदायत कौन सी के अगर वो हिदायत आदमी के पास ना हो तो सिराते मुस्तकीम पर चल ही नहीं सकता, कदम रख ही नहीं सकता बगैर उसके। एक बात याद रखें, बहुत गौर से सुनिए, बहुत बड़ी बात कहने जा रहा हूं। वो कौन सी ऐसी सवारी है, वो कौन सी ऐसी चीज है कि बगैर उसको थामे, बगैर उस पर सवार हुए ये पूरा का पूरा रास्ता तय नहीं किया जा सकता, जिस रास्ते का नाम सिरात मुस्तकीम है तय नहीं किया जा सकता। कौन सी नेमत, कौन सी चीज है, कौन सी सवारी, आइए पढ़ते पे बहुत गौर से सुनिए, एक एक लफ्ज़ ज़हनो दिमाग में उतार दीजिए इसे, ये लफ्ज़ाफ़ी नहीं है, ये कुरान और हदीस के असरार है, ये बहुत खुश नसीब लोगों को मिलते हैं जी। पढ़ते وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واصطفيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به ذلك هدى الله फिर बोलता हूं ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون الله أكبر। الترتيب सातवें पारे सूरह अनाम की कई आयतें तिलावत की गई, इन आयात के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने बितरतीब रिस्पेक्टिवली अलग तरतीब 18 पैगंबरों का नाम जिक्र फरमाया। सांस रोक कर सुनो तो समझ में आएगा और ईमान ताजा हो जाए। रिस्पेक्टिवली अलग तरतीब 18 पैगंबरों का नाम गिनाया गया नाम बनाम, और उसके बाद उनके आबा वाजदाद का हवाला दिया गया, उमिन आबा आई उमिन जुर्रिया की उनके औलाद का हवाला दिया गया, वही इख्वानी उनके भाइयों का हवाला दिया गया और फरमाया गया हमने इन सब को सिराते मुस्तकीम की हिदायत की थी। गौर से सुनो उमिन आबा, अच्छा पैगंबर हमने सिलेक्ट कर लिया था, वस्तबैना हूं वहदैना हूं हिदायत वहदैना हूं कहा, अरे वही जिसकी दुआ मांगते हो एहदिनस सिरात मुस्तकीम, हमने इन 18 पैगंबरों को इनके आबा वाजदाद में से बहुत सारे लोगों को इनकी जुर्रियत में से इनके भाइयों में से बहुत सारे मुस्तकीम हमने उनको हिदायत दी थी सिराते मुस्तकीम की तरफ। ये हिदायत कौन सी, ज़ालिका हुदल्लाही यहदी बिही मन यशा मिन इबादी, ये वो हिदायत है कि अल्लाह अपने जिन बंदों को चाहे उन्हीं को देता है। अच्छा वलौ अशरकू, अगर ये शिर्क करें तो लहबिता अनहुम मा कानू यअमलून, अगर ये 18 पैगंबर भी शिर्क करें तो इनके सारे आमाल जाय हो जाए। एक तो
ये बात कहेंगे। मैं बताना ये चाहता हूं कि यहां हिदायत का जिक्र करने के बाद इसके अपोजिट पे शिर्क बुलाया गया। इसका मतलब सबसे बड़ी हिदायत तौहीद है। इसलिए कि देखो ذَلِكَ هُدَى اللَّهِ يَلَّكِ هِدَائِتَ ذَلِكَ هُدَى اللَّهِ يَهْدِي بِهِ مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَلَوْ أَشْرَكُوا ہدایت کا اپوزٹ شرک لایا گیا اور شرک کا اپوزٹ توحید ہے۔ اس کا مطلب یہاں ہدایت سے مراد توحید ہے۔ سب سے بڑی ہدایت توحید ہے۔ اگر یہ سواری آدمی کے پاس نہ ہو تو یہ صراط مستقیم یہ راستہ یہ طے نہیں ہو پاتا۔ तो ये आदमी चल ही नहीं सकता, एक कदम नहीं चल सकता अगर आदमी के पास तौहीद ना हो। आदमी जुरात न करे इस कदम इस रास्ते कदम रखने की अगर उसके पास तौहीद की नेमत नहीं है तो। इसलिए कि सबसे बड़ी दौलत, सबसे बड़ी सवारी और सबसे अहम चीज जो इस रास्ते के लिए शर्त है, सबसे बड़ा जात, सबसे बड़ा तोशा इस रास्ते के लिए तौहीद है। और गौर कीजिएगा, पढ़िएगा इन आयात को और आप हिदायत के मुकाबले में शिर्क को देखिएगा। अल्लाह ये असरार है आयत कुरानिया की, जल्दी मिलते रहिए। बहुत मुताले के बाद आदमी को पता चलता है और वो पेश करता है आपके सामने। दारी का हुदल और सुनिए, दारी का हुदल्लाही यहदी बिही मन यशाउ मिन इबादी, अल्लाह की वो हिदायत है जिसे वो अपने जिस बंदे को जाए देता है। वलौ अशरकू, अगर वो शिर्क करे, इसका मतलब शिर्क का अपोजिट क्या हिदायत है। और हिदायत यहां तौहीद के बारे में है, इसलिए कि शिर्क का अपोजिट है जी। तो सबसे बड़ी नेमत हिदायत है और उन सबसे बड़ी नेमत हिदायत में भी सबसे अहम नेमत हिदायत वो तौहीद है। यही वजह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले इसी की दावत पेश की जी, और कहा कि अगर इस कलमे को कोई ले ले, तौहीद को कोई पकड़ ले तो कामयाब हो जाएगा दुनिया में और आखिरत में। दलील यह भी से पढ़ता है وَعَنِ الْأَشْعَثِ بْنِ سُلَيْمٍ قَالَ سَمِعْتُ رَجُلًا فِي إِمْرَةِ بْنِ الزُّبَيْرِ قَالَ سَمِعْتُ رَجُلًا فِي سُوقِ أُقَاظٍ يَقُولُ يَا أَيُّهَا النَّاسُ قُولُوا لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ تُفْلِحُوا وَرَجُلٌ يَتْبَعُهُ يَقُولُ إِنَّ هَذَا يُرِيدُ أَنْ يَصُدَّكُمْ عَنْ آلِهَتِكُمْ فَإِذَا النَّبِيُّ وَأَبُو جَهْلٍ رَوَاهُ أَحْمَدُ فِي مُسْنَدِهِ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ کی حدیث کی کتاب مسند احمد ہے، اس میں یہ روایت موجود ہے اشعث بن سلیم سے۔ تلاش کرنا بہت آسان ہے، اس لیے کہ مسند کے اندر حدیث تلاش کرنے کے لیے راوی کا نام جان لینا ضروری ہے۔ ایک راوی کی ایک حدیث پوری کی پوری ساری روایت ایک جگہ جمع کر دی جاتی ہے، لہذا مسند میں حدیثوں کو دیکھنا بہت آسان ہے۔ اشعث بن سلیم سے یہ روایت موجود ہے۔ اشعث بن سلیم کہتے ہیں کہ میں نے حضرت ابن زبیر کی حکومت میں ایک آدمی کو یہ کہتے سنا کہ میں نے مکہ کی بازار اوقاس کے اندر ایک آدمی کو کہتے سنا۔ یہ کون ہے آدمی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں؟ یا ایوہ الناس، اے دنیا کے تمام انسان، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، تم لا الہ الا اللہ بولو کامیاب ہو جاؤ گے۔ اچھا، اور ایک آدمی پیچھے پیچھے لگا ہوا، ورجل یتبعہ، ادھر آپ توحید کی بات کر کے ہٹے وہ آ جاتا۔ یہ کمینہ خصلت آدمی، یہ بدماش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وہاں سے ہٹنے کے بعد آیا اور بولتا تھا اے کیا سن رہے ہو اس نوجوان کی بات، یہ ہماری خاندان کا ہے، پاگل آدمی ہے، اپنے باپ دادا کے دین سے پھر گیا ہے، جانتے ہو اس کا کام کیا ہے؟ ان ھذا یرید ان یصدکم عن آلہتکم، یہ تم کو تمہارے معبودوں سے دور کرنا چاہ رہا ہے۔ جیسے آج کل لوگ بولتے کہ صحیح باتیں سننے کے لیے نہ جاؤ، اے تم اپنے موقف سے دور ہو جاؤ گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم توحید کی دعوت لے کر کے ہٹتے تھے، یہ آدمی وہاں پہنچا اور کہتا تھا یہ پاگل آدمی ہے، ہمارے خاندان کا بچہ ہے، اس کا دماغ خراب ہو گیا ہے، باپ دادا کے دین سے پھر گیا ہے، اور اس کا کام صرف اتنا ہے، ھذا یرید ان یصدکم عن آلہتکم، یہ تم کو تمہارے معبودوں سے دور کرنا چاہ رہا ہے۔ یہ کون آدمی ہے؟ فَإِذَا النَّبِيُّ وَأَبُو جَهْلٍ، حدیث کا آخری ٹکڑا، توحید کی بات کر کے جو نکلے وہ ہمارے نبی، اور پیچھے یہ بات کرنے والا ابو جہل ہے۔ دیکھ رہے ہیں آپ، اس کا مطلب یہ ہے توحید کی مخالفت کرنے والا آدمی ابو جہلی دماغ رکھتا ہے، ابو لہبی دماغ، ابو جہلی دماغ رکھتا ہے۔ ثابت یہ ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
सबसे पहले अपनी कौम के सामने जो दर्स रखा, जो लेसन रखा, वो तौहीद का लेसन है, तौहीद का दर्स। और एक बात नहीं, ठहर कर अच्छी तरह जहन नशीन करो, इख्तलाफ जानते हो कब हुआ है, इख्तलाफ कब होता है, एक सही बात चलती आ रही है, अच्छी तरह जहन नशीन करो इस नुक्ते को, ये मिलता नहीं है नुक्ता कहीं, एक अच्छी चीज चलती चली आ रही है। अच्छा, उसके बाद एक आदमी उसके खिलाफ बोलने लगता है, अरे ये बात जो आ रही है ये सही नहीं है, मैं जो बोल रहा हूं वो सही है। देखो इख्तलाफ कहां होता है, एक अच्छी बात पहले से चलती चली आ रही है और एक आदमी उसके खिलाफ खड़ा होकर के बोलता है कि ये पहले से चली आ रही बात गलत है, ये इख्तलाफ है। और जानते हो पहला इख्तलाफ किस पर हुआ, इसी तौहीद के ऊपर हुआ। हजरत आदम जब आए तो जानते हो क्या लेकर आए थे, हिदायत लेकर आए थे। अच्छा, हिदायत लेकर आए थे, जी हाँ, चलिए पढ़ लेते हैं। पहला पारा सूरह बकरा का, قل اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون। اے آدم اور حوا تم اتر جاؤ دنیا میں, اب جنت سے نکل جاؤ, ہمیں تمہیں دنیا میں بسانا, اتر جاؤ۔ اچھا دیکھو جب تم اتر کر چلے جاؤ گے زمین پر, फैम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन, मेरी तरफ से तुम्हारे पास हिदायत आएगी। देखो अल्लाहु अकबर, और ये हिदायत मैंने बताया सबसे बड़ी नेमत है जो हजरत आदम के ऊपर उतरी। अच्छा, फमन तबिया हुदाया, जो मेरी हिदायत को फॉलो करेगा, तबिया मीन्स फॉलो करो, जो मेरी हिदायत को फॉलो करेगा उसे कोई खौफ कोई गम नहीं होगा। देख रहे हो, ये हिदायत आदम पर पहले उतरी, इसका मतलब यह कि यह तौहीद थी और ये तौहीद का सिलसिला चलता रहा। अल्लाह के अलावा कोई किसी की इबादत नहीं करता था। हां, शैतान को मौका मिला, नूह की कौम में 5 लोग थे, बड़े अच्छे लोग थे, वली थे, लोग उनसे तरह तरह के मशवरे लेते, उनके पास बैठते, अच्छी अच्छी बातें सुनते, ये 5 मर गए, अल्लाह मर गए 5। इनको बड़ा अफसोस हुआ कि ये 5 थे, रफ्ता रफ्ता हमारे दरमियान से चले गए, बड़े गमगीन हो गए कौम के लोग। देखो शैतान मोहब्बत और अकीदत की राह से आदमी के ईमान में दाखिल होता है और उसको गुमराह करता है। बेवजह किसी की अकीदत नहीं, बेवजह किसी से मोहब्बत नहीं, हर चीज एक लिमिट में रहे, कोई भी चीज अपनी लिमिट से बाहर निकल जाए नुकसान जो होती है। रूमी ने एक बड़ी अच्छी बात कही है, आज आदमी कुत्ते की तरह दुनिया के पीछे पड़ा हुआ है। मुझे बड़ी हैरत होती है, जिस तरफ की निगाह उठाता हूं सब दुनिया के खरीदार ही दिखते, कोई जन्नत का खरीदार मुझे दिखता नजर नहीं आता। ये सब यहां मत रखे करो। तो जहां भी देखो आदमी दुनिया का खरीदार नजर आता है, गाड़ी में देखो तो दुनिया के खरीदार, बसों में बैठ जाओ तो दुनिया के खरीदार, कहीं खड़े हो जाओ तो दुनिया के खरीदार, अफसोस जन्नत का खरीदार कोई नजर नहीं आता। जबकि ये जो दुनिया के खरीदार हैं इनको 60-70 साल ही आ रहे हैं। उसके बाद रूमी ने बड़ी अच्छी बात कही, देखो हर चीज अपनी लिमिट से बाहर निकल जाए तो नुकसान हो जाती है। कहते हैं कि ये दुनिया पानी की तरह है और इंसानी जिंदगी नाव की तरह है। पानी यानी दुनिया जब तक नाव के नीचे है तब तक नाव भी सलामती में है और उसमें बैठने वाले भी, अगर ये निचली चीज ऊपर आ जाए तो नाव भी गई उसमें बैठने वाले भी गए। देख रहे हैं ना, अच्छी बात कर।
चीज को लिमिट में रहना चाहिए। कश्ती को कश्ती की जगह, पारी को पारी की जगह, अपनी जगह बदल दे तो तबाही है, जन्नत का खरीदार कर देता है। अफसोस। और ये जलसे जुलूस हमको ये बताते हैं कि 60-70 साल के बाद तुम्हारा क्या होने वाला है। अरे ये बदल रहा है, तो गल जाएगा, अंजर पंजर पकाएगा, आप पहुंच जाएंगे और आप लाइन में लगे हुए हैं, पता नहीं कब किसका बुलावा आ जाए। मलकुल मौत तो तैयार है, ऑर्डर आते ही फौरन, देर नहीं करते। कितने लोग थे, अब नहीं है, और कोई कल बोलेगा कि आप नहीं है, आप थे। बड़े अफसोस हुआ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात चल रही थी कि आपने बेहतरीन नुस्खा दिया है कि ऐ दुनिया के तमाम इंसानों, तुम कामयाब हो जाओगे ये ला इलाहा इल्लल्लाह। और उसके बाद मैंने ये बताया कि इख्तिलाफ बेजा अकीदत की वजह से शुरू होता है, तौहीद चली आ रही है। ये पांच लोग आए, आइए वो हदीस पढ़ लेते हैं, गड़बड़ी कहां से हुई और उसकी बुनियाद क्या है वो देख लेते हैं। हदीस इस तरह, एक सभी की रिवायत है, पूरी की पूरी पढ़ रहा हूं। وعنك عباس رضي الله تعالى عنهما كانت الأوصان التي كانت في قوم نوح في الأرض بعد أما ود كانت لكلب بدومة الجندل كانت لهزيل وأما يهوس فكانت لمراد ثم لبني غطيف بالجوف عند سبا
नस्ल बना लो, इंसान स्टैचू बना लो और उनको देख देख करके तसल्ली हासिल करो। दुनिया में पहली मर्तबा इस तरीके के स्टैचूज बनाए गए इंसानों को, लेकिन पूजा नहीं की, देख देख करके सिर्फ तसल्ली हासिल करते। अच्छा, हत्ता इदा हलक उलाई, जब ये लोग जिनको पूरी हकीकत हाल का इल्म था, ये नस्ल चली गई, प्रेजेंट जनरेशन निकल गई, कमिंग जनरेशन आई, अब शैतान आया, कहने लगा ये पांचों जो स्टैचूज दिख रहे हैं, जानते हो तुम्हारे बाप दादा इनके साथ क्या करते थे? बोले नहीं, बोले इबादत करते थे। पूरी कौम इबादत में लग गई। हत्ता इदा हलक उलाई व तनस्सख अल-इल्म उबिदत, इल्म चला गया, उनकी पूजा की जाने लगी। तो दो बातें बड़ी गहरी मालूम हुई, एक तो ये कि तौहीद पहले से आ रही थी, इख्तलाफ यहां हुआ इख्तलाफ, तौहीद के मुकाबले में ये कहा जाने लगा कि ये पांचों भी इबादत के लायक है, तो सबसे पहला इख्तलाफ शिर्क की बुनियाद पर हुआ। यही वजह आप सूरह रूम की तिलावत करेंगे तो आपको एक आयत बड़ी अजीब मिलेगी, वला तकूनु मिनल मुशरिकीन अल्लजीन फर्रकू दीनहुम व कानू शिया, तुम मुशरिकीन की तरह ना हो जाओ, शिर्क करने वालों की तरह, जिन्होंने अपने दीन को फिरका फिरका कर डाला। अब देखिए शिर्क की बुनियाद तफरीक बताइए, फिरकाबंदी, ये फिरकाबंदी की बुनियाद क्या है, फिरकाबंदी हुई कैसे, शिर्क है। वला तकूनु मिनल मुशरिकीन अल्लजीन फर्रकू बैनहुम व कानू शिया, मुशरिकीन की तरह ना हो जाओ जिन्होंने अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया, तफरकान दानी शुरू कर दी, इसका मतलब तफरीक की बुनियाद शिर्क, ये है पहली चीज। अच्छा, गोया तौहीद पहले से आ रही थी, शिर्क घुस बैठिया है, जी हां। अरे अल्लाह तबारक व तआला ने आदम को जो हिदायत दी वो तो दी, तौहीद दी, इंसान की फितरत में भी तौहीद देकर के भेजा अल्लाह जी। बहुत प्यारी प्यारी बातें कहने जा रहा हूं और से सुनो एकदम। पहली बात कि अल्लाह ने दिल में डाल दिया, बच्चा पैदा होता है ना वो तौहीद लेकर आता है। दलील दलील ये हदीस से पढ़ वार अभी हुए रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مولود الا يولد على الفطره فابواه يحفظانه او ينصرانه او ينجسانه او يمجسانه كما تنتجر بهيمة بهيمة جمع هل تحسوا في هذا الجدع ثم يقول أبو هريرة رضي الله تعالى فطرة الله الذي فطر الناس عليها لا تبدل الخلق لا ذلك الدين القيم رواه البخاري في كتاب الجنائز حضرت امام البخاري پوری حدیث کو ایسے کتاب الجنائز کے اندر لایا رامی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر بچہ فطرت کے اوپر پیدا ہوتا ہے فطرت کے اوپر مطلب توحید کے اوپر پیدا ہوتا ہے اب उसके माँ बाप अगर यहूदी है तो यहूदी बना देते हैं, उसके माँ बाप नसरानी है तो नसरानी बना देते हैं, माँ बाप मजूसी है तो मजूसी बना देते हैं। और आपने एक मिसाल दी कि एक जानवर का बच्चा पैदा होता है तो कनकड़ा दिखता है, कान बाद में काटा जाता है, ठप्पा बाद में लगाया जाता है, बेआब पैदा होता है बाद में लगाया जाता है, ऐसे ही बच्चा तौहीद के ऊपर पैदा होता है, शिर्क बाद में उसकी जिंदगी में आता है। माँ बाप यहूदी है, माँ बाप शिर्क करने वाले हैं तो उसको शिर्क में मुब्तला कर देते हैं, इसका मतलब यह कि तौहीद फितरत है और शिर्क खिलाफ फितरत है, तो घुस बैठिए। तौहीद अल्लाह ने आदम के ऊपर उतारी, तौहीद इंसान की फितरत में वदीयत है, यही वजह है कि अगर बच्चा मर जाए तो वो जन्नती है, चाहे वो गैर मुस्लिम के घर में पैदा हो काफिर के घर में पैदा हो। दलील दलील सही कहा है और इस रिवायत के रावी हजरत समुराई इब्न जुंदुब है, समुराई इब्न जुंदुब फरमाते हैं कि हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि अल्लाह के रसूल अगर काफिर की औलाद मर जाए, मुशरिक की औलाद मर जाए तो किधर जाएगी? आपने फरमाया हम खदमो अली जन्नत, वो जन्नतियों के खादिम होंगे। इसका मतलब यह है कि वो जन्नत में जाएंगे, जहन्नम में नहीं जाएंगे, इसलिए कि फितरत के ऊपर तौहीद के ऊपर मौत हुई और तौहीद के ऊपर जिसकी मौत होगी वो जन्नत में जरूर जाएगा। दलील दलील ये हदीस से पाक वान मुआज़ बिन जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان اخر كلامه لا اله الا الله دخل الجنه رواه ابو داود في كتاب الجنائز حضرت امام ابي داود اس حدیث سے پاک کیسے کتاب الجنائز کے اندر راوی حضرت مواد ابن جبل ہے
حضرت معاذ بن جبل فرماتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس آدمی کا آخری کلام مرتے مرتے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بول گیا دخل الجنہ جنت میں داخل ہوگا. یہ بچہ ابھی تو اس نے ہوش کی دہلیز میں قدم بھی نہیں رکھا ہے, یہ جنت میں کیوں گیا؟ کافر کے جب پیدا ہو رہا ہے, مشرک کے جب پیدا ہو رہا ہے. اس وجہ سے کہ توحید کے اوپر بچہ پیدا ہوتا ہے, فطرت کے اوپر پیدا ہوتا ہے, یہی وجہ ہے کہ وہ مر جائے تب بھی جنت ہی ہے چاہے وہ مشرک کے گھر میں پیدا ہو. دلیل مل گئی جی, یہ ہے توحید کے اہمیت. یہ ہماری دلیل جو ہم نے ابراہیم کو ان کی قوم کے خلاف دی تھی کہ لڑو اس دلیل سے, اس کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی سے مقابلہ کرنا ہے تو دلیل کی بنیاد پر. دیکھیے حجت ہم نے بھی ابراہیم کی جو علاقوں میں ان کی قوم کے خلاف کی, قوم کے سامنے یہ دلیل پیش کر دو قوم چپ چاپ ہو جائے گی. کیسے؟ وہ دلیل دے لو کتنی پیاری ہے. اگر سانس روک کر سنو بہت پیاری باتیں کہنے جا رہا ہوں. پہلے آیتیں پڑھ لے پڑھ. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ أَزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ فَلَمَّا جَنَّ عَلَيْهِ اللَّيْلُ رَأَى كَوْكَبًا قَالَ هَذَا رَبِّي فَلَمَّا أَفَلَ قَالَ لَا أُحِبُّ الْآفِلِينَ فَلَمَّا رَأَى الْقَمَرَ بَازِغًا قَالَ هَذَا رَبِّي فَلَمَّا أَفَلَ قَالَ لَئِن لَّمْ يَهْدِنِي رَبِّي لَأَكُونَنَّ مِنَ الْقَوْمِ الضَّالِّينَ فَلَمَّا رَأَى الشَّمْسَ بَازِغَةً قَالَ هَذَا رَبِّي هَذَا أَكْبَرُ فَلَمَّا أَفَلَ قَالَ يَا قَوْمِ إِنِّي بَرِيءٌ مِّمَّا تُشْرِكُونَ إِنِّي وَجَّهْتُ وَجْهِيَ لِلَّذِي فَطَرَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ حَنِيفًا وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ. اللہ اکبر. یہ دلائل ہیں. کیسے؟ قوم ستارے کو پوچھتی, قوم چاند کو پوچھتی, قمر مینس چاند, کوکب مینس ستارہ, شمس مینس سورج سن. قوم ان تمام مذاہب کو جانتا. اب حضرت ابراہیم سمجھا رہے ہیں, دیکھو کتنا اچھا انداز حجت کے تو ہوتے ہو رہے ہیں. آدمی چپ ہو جائے گا. کیسے؟ رات آ گئی. فلما جن علیہ اللیل, رات نے اپنا بسیرا کر لیا, چاروں طرف تاریخ پسری ہوئی. رآ کوکبا, ستارہ دیکھا. قوم سے کہہ رہے ہیں ہذا ربی, یہ میرا رب دکھائی دیا, یہ میرا رب. فلما افلا, جب وہ ڈوب گیا, قال لا احب الافلین, میں ڈوبنے والوں کو پسند نہیں کرتا. ڈوبنے والا عبادت لائق نہیں ہوتا, وہ رب نہیں ہو سکتا جو ڈوب جائے. اچھا تھوڑی دیر کے بعد چاند ہوگا. فلما راى القمر بالغا قال هذا ربي, چاند جب دکھا کہا یہ میرا رب. فلما افلا, دکھائی دینے کے بعد ڈوب گیا چاند بھی, قال ان لم يهدني ربي لاكونن من القوم الضالين, اگر اللہ مجھے ہدایت نہ دے تو میں گمراہوں میں سے ہو جاؤں. اس کا مطلب ہدایت اللہ کے ہاتھ میں. ایک بات یہ معلوم. اچھا تیسرے, فلما راى, صبح ہو گئی, فلما راى الشمس بالغا قال هذا ربي هذا اكبر, سورج نکلا کہا یہ میرا رب ہے, میرا سب سے بڑا رب ہے, اس لیے کہ چمک میں ستارے سے بھی زیادہ اور چاند سے بھی زیادہ تھا. کہا یہ میرا رب ہے, میرا سب سے بڑا رب ہے. شام کو بھی ڈوب گیا. فلما افلت, یہ بھی ڈوب گیا. آپ دیکھ رہے ہیں, عربی آپ پڑھے ہوتے تو ابھی آپ کو مزہ آ جاتا. تینوں جگہ پر ڈوبنے کے لیے کون سا لفظ استعمال کیا گیا؟ سیٹ ہونے کے لیے افول کا لفظ استعمال کیا گیا. فلما افلا, فلما افلا, فلما افلا, یہ افلو, اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ مطلب یہ ہوتا ہے کوئی چیز دکھائی دے رہی ہو, اس کے بعد دکھائی نہ دے, اس کو افول کہتے ہیں. اس کا مطلب کوئی چیز نظر آ رہی ہو, اس کے بعد دکھائی نہ دے, وہ عبادت کرے خود ہی نہیں ہے. بزرگ زمین کے اوپر چل رہے تھے, ولی تھے زمین کے اوپر چل رہے تھے, آپ زمین کے نیچے چلے گئے. یہ افول ہے, یہ دکھائی دینے کے بعد نہ دکھائی دینا, جو دکھائی دینے کے بعد نہ دکھائی دے وہ عبادت کلا نہیں سکتا, اس کو اقول کہتے ہیں. قرآن پڑھیے تو سمجھ میں آئے نا کہ فٹ پاتھ کی کتابیں پڑھ پڑھ کر کے کیوں کیلا خراب کر رہے ہو اپنا. قرآن پڑھو. فلما افل, اقول کا مطلب ہوتا ہے جو چیز دکھائی دے اس کے بعد غائب ہو جائے, اور عبادت کلا کون جو سرے سے دکھائی نہ دے. غائب ہونے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جی, جو سرے سے دکھائی نہ دے. اللہ دکھائی نہ دے, دکھائی نہیں دیتا. اور یہ عقیدہ ہے ہمارا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں گئے تب بھی آپ نے نہیں دیکھا, یہ ہمارا عقیدہ ہے. دلیل, دلیل یہ حدیث سے پاک.
وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت من حدثك أن محمدا رأى ربه فقد كذبه ويقول لا تدرك الأبصار ومن حدثك أنه يعلم الغيب فقد كذبه ويقول لا يعلم الغيب إلا الله. رواه البخاري في كتاب التوحيد. حضرت إمام البخاري صحيح سے پاک ویسے کتاب التوحید کے اندر لائے راویہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے تم سے جو کوئی یہ کہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج میں اپنے سر کی آنکھوں سے اللہ کو دیکھا وہ جھوٹ بولتا ہے. اس لیے کہ اللہ فرماتا ہے لا تدرك الأبصار. حضرت عائشہ قرآن کی دلیل پیش کر رہی ہے کہ اللہ فرماتا ہے اسے آنکھیں نہیں دیکھ سکتی. ومن حدثك أنه يعلم الغيب تم سے کوئی یہ کہے کہ نبی کو غیب کا علم تھا وہ بھی جھوٹ بولتا ہے. اس لیے کہ حضرت عائشہ دلیل لا رہی ہے اللہ فرماتا ہے لا يعلم الغيب الا الله اللہ کے علاوہ کسی کو غیب کا علم نہیں. دیکھیے یعنی موت سے پہلے کوئی اللہ کو نہیں دیکھ سکتا. اچھا موت کے بعد بھی کون دیکھیں گے جو جنت میں جائیں گے؟ آپ کو بولوں انسان باتھ روم کرتا ہے چاہے وہ مرد ہو چاہے عورت ہو جی کھانا کھاتا ہے اچھے سے اچھا گندگی ہے اور یہ گندگی ایسی ہے نکالنا مر جائے. اللہ اللہ فرماتا ہے آؤ ہم تمہیں ایسی بیویاں دیتے ہیں وازواج مطہرہ جن کو ان تمام چیزوں کی ضرورت ہی نہیں ہے. بڑھاپا نہیں اور حسن ایسا. اللہ اب وہ موضوع نہیں ہے میرا جنت ورنہ بتاتا ہوں. صرف اتنا آپ بتانے جا رہا ہوں کہ اللہ جنت میں جب سب جنتیوں کو ڈال دے گا ساری نعمتیں دے دے گا. ارے ایسی نعمتیں جنہوں نے ملنے والوں نے سوچا بھی نہیں ہوگا. حدیث میں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ایسی نعمتیں تیار کر رکھی آنکھوں نے دیکھا نہیں کانوں نے سنا نہیں دل میں خیال نہیں ہوا. ایسی نعمتیں ملتی انسان کو تو اسے بھی خوش ہو جانا چاہیے. آپ دیکھو سارے جنتی جنت میں پہنچ گئے. دلیل یہ حدیث پر وان صحیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قول اذا دخل اہل الجنت الجنت قال يقول الله تبارك وتعالى تريدون شيئا نزيدكم فيقولون الم تميز وجوهنا الم تدخل الجنه وتنجنا من النار قال فيكشف الحجاب فما اوتوا شيئا احب اليهم من النذر الى ربهم عز وجل. رواه مسلم في كتاب الايمان. حضرت امام مسلم رحمه الله عليه مسلم شريف كتاب الايمان کے اندر اس روایت کو ہے اور راوی کون ہے حضرت صہیب رومی. حضرت صہیب فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تمام جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے اذا دخل اهل الجنه الجنه جب تمام جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے تو اللہ تبارک وتعالیٰ ایک دفعہ ان سے پوچھے گا تری دور شہ رزید حکم کچھ اور چاہیے ڈو یو وانٹ اینی تھنگ مور کچھ اور چاہیے اور تم تری دور شہ رزید حکم اب تمام جنتی یہ بولیں گے اے اللہ علم تو بھائی دودھ ہوا نا کیا تم نے ہمارے چہرے خوبصورت نہیں کیے. ایک بات یاد رکھو یہاں کچھ لوگ کالے ہوتے ہیں کچھ لوگ گورے ہوتے ہیں کچھ لوگ ناٹے ہوتے ہیں کچھ لوگ کی ناک بڑی ہوتی ہے کچھ لوگ کی ناک چپٹی ہوتی ہے کچھ دنوں کے بعد گال کچک جاتے ہیں. یہ سب جنت نہیں ہونے والا. ہاں ہاں ایسی جنت کی تمنا کر علم تو بھائی دودھ ہوا سب کو خوبصورت بنا کر کے ڈالا جائے کوئی بدصورت نہیں ہوگا. اور ہائٹ اللہ آدم کی ہائٹ جانتے ہو لمبی جو یہ لمبا جو قد ہوتا ہے خوبصورتی کی علامت ہے. اب جنت میرا موضوع نہیں ہے کبھی پھر بلاؤ یہ بھی ایک مصیبت ہے اتنی دور سے آنا جی لیکن ہے بہت پیارا موضوع ہے قرآن حدیث کی روشنی میں جنت کا بیان قرآن میں پڑھ لو کافی جی. تو الم تبیض وجوہنا کیا تم نے ہمارے چہرے خوبصورت نہیں کیے. بات بول ایک سوال کرتا ہوں جہنم کی آگ کا ٹارگٹ جسم کا کون سا عضو ہوگا بولو. ارے بھائی جہنم کی آگ میں آدمی کو ڈال دیا گیا اب جہنم کی آگ کا ٹارگٹ زیادہ تر کیا ہوگا؟ آدمی کا چہرہ جی. اسی چہرے کو خوبصورت سے خوبصورت بنانے میں آدمی کیا نہیں کرتا پلاسٹک سرجری تک کروا لیتا ہے چھری ختم کرانے کے لیے لیکن عمر تھوڑی کم کر لے موت کو تھوڑی بگا سکتا ہے پلاسٹک سرجری کے ذریعے. آج جتنے بھی ایڈورٹائزمنٹ ہو رہے ہیں ٹی وی کے اوپر یہ کریم یہ لوشن یہ الا یہ بلا یہ سارے عمر کو کم کر سکتے ہیں کیا موت کو روک سکتے ہیں کیا اور چہرے ہی کو خوبصورت بنانے میں ساری کوششیں ہو رہی ہیں اور سورہ مومنون کی آیت پڑھ کر آپ کے روک پہ کھڑے ہو جائیں گے تلفہ وجوہہم النار جھلسا دے گی جہنم کی آگ ان کے چہروں کو.
द फायर ऑफ द हेल विल स्कॉच देयर फेसेस, उनके चेहरों पर झुलसा था। आयत करीमा बता रही है कि जिस चीज को फिल्म वाले और दुनिया के लोग इंतहाई खूबसूरत बनाने के चक्कर में लगे हुए हैं, जानते आग का टारगेट कहीं खूबसूरत चेहरा वाला, इसके बिलमुकाबिल यहां जो लोग बदसूरत थे, हसीन नहीं थे, लेकिन जन्नत में दाखिल होने के बाद उल्टा अलम तो भाई जूझूहरा, सारे हसीन बना दिए जाएंगे, खूबसूरत बना दिए जाएंगे। अलम तो भाई जूझूहरा, क्या तूने हमारे चेहरे रोशन नहीं किए, खूबसूरत नहीं बनाए? एक बात बोलता हूं, यहां एक लफ्ज इस्तेमाल किया गया, तो भाई जानते हो अरबी में अंडे को क्या बोलते हैं? भाई बतून, हम लोग भी वैसा ही बोलते ना, हम लोग बैदा बोलते, बैदा अरबी में बैदा बोलते, भाई वो बैदा माने अंडा है ना। अच्छा वही लफ्ज यहां है, वही मादा वही है, खातू वही है। अलम तो भाई जूझूहरा, क्या तूने हमारे चेहरे हमारे आप ऐसे नहीं बनाए जैसे अंडा होना? अल्लाह कितना खूबसूरत होता है अंडा, एकदम सफेद, और एकदम सफेद हो जाए तब भी खराब दिखता है जी, नहीं लेकिन अंडे के अंदर थोड़ा सा पीलापन होता है, खूबसूरती का आप नहीं कर सकते, जन्नत गर्म होगी। तो अरब तो भाई जूझूहरा, क्या तूने हमारे चेहरे बैजे जैसे नहीं बनाए, खूबसूरत नहीं बनाए? अलम तुदखिल जन्नत, क्या तूने जन्नत की सारी नेमतें हमें नहीं दी? अब क्या चाहिए तू पूछ रहा है, कुछ और चाहिए? अरे जन्नत मिल गई, जन्नत की सारी नेमतें मिल गई, जहन्नम से नजात मिल गई। अल्लाह फरमाएगा एक चीज है, एक नेमत रही है, ये पर्दा उठा दे, पर्दा हट जाएगा। तारा फयक्षिकुल हिजाब, हिजाब मींस कर्टिन जी, जो कर्टिन ड्रॉन है ना, इसे लिफ्ट कर दिया जाएगा, उठा दिया जाएगा। अब कर्टिन जब हटेगा, हिजाब जब हटेगा, तारा फयक्षिकुल हिजाब, अल्लाह का दीदार करने के बाद, ये दीदार इलाही है, तारा फयक्षिकुल हिजाब फमा उदु शय रहम इलैहि मिन नज़र इला रब्बिल मज़ल अज़्ज़ा व जल्ला, जन्नत की तार सारी नेमतें दीदार इलाही के सामने है। क्या आपको ऐसा नहीं लगता, एक खूबसूरत लड़के को देखकर, एक खूबसूरत लड़की को देखकर, एक खूबसूरत औरत को देखकर, एक खूबसूरत इमारत को देखकर, एक ब्यूटीफुल सीन को देख करके, एक खूबसूरत मंजर को देख करके आपको ऐसा नहीं लगता इसका बनाने वाला कितना हसीन होगा? जब मखलूक का यह हाल है तो बनाने वाला कितना हसीन होगा, कितना जमील होगा, क्या तमन्ना नहीं होती कि उसको देखा जाए? अरे कैसा ईमान है भाई आप लोग, 50-60 साल के बाद जाने वाले हो इधर से, कोई रहता वहता नहीं करता, दुनिया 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 कहा है आदमी, ऐसा आदमी दुनिया के पीछे पड़ा है और आखिरत को भूल गया, उसमें कुत्ते में कोई फर्क, कुत्ता जानते हो कुत्ता? पूरी दुनिया में ये ऐसा जानवर है जिसकी रहनुमा, जिसकी रहनुमा उसकी आंख नहीं उसकी नाक होती। अरे कुछ समझ रहे हो भैया, समझ में आता है? आदमी की रहनुमा उसकी आंख होती है, क्या चीज है सामने, क्या है सामने, क्या है? आदमी की रहनुमा उसकी आंख होती है, वही जानवर है जिसकी रहनुमा उसकी नाक होती है, सुनता फिरता है, आंख से कुछ देखता हो करे गाड़ी सुनता फिरता है, कुछ खाने को मिल जाए, इसी वजह से अल्लाह तबारक बता रहे हैं दुनियादार की मिसाल कुत्ते से भी है, तो मसलू का मसल निकल उसकी मिसाल कुत्ते की सी हो गई। ये नौवे पारे के अंदर कुछ कुर्बान कर दिया, लेकिन जन्नत कहां से नहीं जानते, इसको होशियारी कहते हैं। हम लोग कितने होशियार हैं, आखिरत को दांव पर लगा करके दुनिया हासिल कर रहे हैं, जो चंद दिनों के अंदर हासिल जाने वाली है। खुलासा ये कि आदमी के पास अगर तौहीद है तो वो जन्नत में जाने वाला है, इसलिए कि तौहीद के बगैर ईमान नहीं। अच्छा हम ये कह रहे थे कि अब ये ऐसी बड़ी नेमत है कि इसके बगैर सिराते मुस्तकीम के ऊपर आदमी चल ही नहीं सकता, जिसकी हिदायत की दुआ आपने मांगी है, चला है अल्लाह सिराते मुस्तकीम पर। एक बात बोलू, अल्लाह किधर मिलता है, अल्लाह किधर मिलता है? सिराते मुस्तकीम पर। अच्छा मेरा रब सिराते मुस्तकीम पर है? हाँ सिराते मुस्तकीम पर है। आइए पढ़ लेते, आयत पढ़ लेते। وَإِلَىٰ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا مُفْتَرُونَ يَا قَوْمِ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ وَلَا تَتَوَلَّوْا مُجْرِمِينَ।
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتارك آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله وأشهد أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم میرا رب صراط مستقيم پر ہے إن ربي إن من بے شک یقینا حضرت ہود کا بیان ہے حضرت ہود علیہ السلام اپنی قوم کے سامنے تقریر کر رہے ہیں اور انہوں نے کہا کہ دیکھو تم جن راستوں کو اوپر چل رہے ہو وہ راستے جنت کی طرف نہیں جاتے ان ربی علی صراط مستقیم میرا رب صراط مستقیم پر ہے یہی ملے گا لہذا اللہ کو پانے کے لیے ضروری ہے کہ آدمی صراط مستقیم پر چلے یہ آپ کی سمجھ میں کچھ آ رہا ہے کہ نہیں وہی دعا ہے اہدنا الصراط المستقیم ارے یہ وہی راستہ ہے جو بارگاہ رسالت سے لے کر جنت کے دروازے تک پہنچا ہوا ہے رضوان الہی کی منزل تک اللہ تک پہنچا ہوا ہے میرا رب بھی صراط مستقیم پر ہے یہ حضرت ہود کا بیان ہے ان ربی علی صراط مستقیم سٹیلی اور لارڈ یا My Lord is on the straight way. یعنی میرا رب صراط مستقیم پر ہے یعنی کوئی آدمی اگر کسی اور راستے سے چل کر گیا تو میرا رب ملنے والا نہیں ہے اسی صراط مستقیم پر چلو اور سب سے پہلا قدم جو پڑے وہ توحید کی ذات پر ورنہ اس راستے پر آدمی قدم ہی نہیں رکھ سکتا بغیر توحید کے ذالک ھدی اللہ یادی میں یہ شاہ کر سمجھو بتائی بہت سارے لوگ کہتے ہیں صراط مستقیم پر چل رہے ہیں ان کی توحید ہی برابر نہیں ہے ان کی توحید ہی ٹھیک نہیں ہے وہ صراط مستقیم پر کیسے اور میرا رب صراط مستقیم ہی پر ملنے والا ہے اچھا اور ایک بات اور بولتا ہوں ہمارے نبی اور جتنے ہم بھی آئے سب کس پر تھے کون سے راستے پر آئیے پڑھ لیتے کبھی پڑھے سورہ یاسین یہی تو ہے تمام مصیبتوں کی جڑ ہم لوگوں نے قرآن پڑھائی نہیں معمولی 2 روپے کا اخبار سمجھ کر پڑھتے ہیں مگر توفیق نہیں کہ کم سے کم سورہ یاسین سمجھ کر پڑھ لیں سورہ یاسین تو پڑھو سورہ یاسین بھی تو چھوڑو سورہ فاتحہ سمجھ نہیں آتی پڑھتے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم دیکھ رہے ہیں آپ قرآن حکیم کی قسم یاسین اللہ جانے یار کیا مانا ہے اس کا والقرآن الحکیم قرآن حکیم کی قسم حکمت والے قرآن کی قسم انک لمن المرسلین اے میرے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پچھلے رسولوں کی طرح آپ ایک رسول ہیں اور علی صراط مستقیم یہ کہہ کر کے بتایا گیا تمام کے تمام رسول صراط مستقیم پر تھے اور آپ بھی صراط مستقیم پر ہیں یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم اے ہمارے حبیب ہم قرآن حکیم کی قسم کھا کر کہتے ہیں اللہ قرآن کی قسم کھا رہا ہے اللہ بے شک تمام انبیاء تمام رسول انہیں کلا من المرسلین جتنے بھی مرسل گزرے جتنے رسول گزرے سب صراط مستقیم پر اور آپ بھی انہی میں سے ایک رسول ہے آپ بھی صراط مستقیم پر پتہ یہ چلا کہ تمام انبیاء کرام کا روح خود جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روح یہی صراط مستقیم پر اچھا اور حضرت ہود نے فرما دیا کہ میرا رب بھی صراط مستقیم ہے اسی راستے پر چلو گے جس کا نام صراط مستقیم ہے تو رب ملے گا اور یہ بات شیطان کو بھی معلوم ہے یہ بات کس کو معلوم ہے آپ لوگوں کو معلوم نہیں شیطان کو معلوم ہے جب اللہ نے اس کو راہ درگاہ کیا تو کہنے لگا قال انذرنی الی یوم یبعثون ایک بات یہاں بولنا چاہتا ہوں حضرت آدم سے خطا ہوئی اور حضرت حوا سے بھی خطا ہوئی ابلیس سے بھی خطا ہوئی بہت غور سے سنیے غلطی دونوں سے ہوئی ایک سے کہا گیا ککر نہیں کیا ایک سے کہا گیا کنا کٹ کر لیا غلطی دونوں سے ہوئی نہیں ایک سے کہا گیا ککر نہیں کیا ایک سے کہا گیا کنا کٹ کر لیا ان سے کیا کہا گیا تھا لا تقربا هذه الشجره اس طرف کے قریب مت جانا چلے گئے نہ جانا نہ کرنا کر لیا
और इस बदमाश से कहा गया था आदम को सजदा कर, सजदा नहीं, एक से कहा गया था कर नहीं किया, एक से कहा गया था ना कर, कर लिया, गलती दोनों से हुई। और अजीब बात तो यह है कि दोनों ने अल्लाह से दुआ मांगी, दोनों ने अल्लाह से दुआ मांगी और दोनों की दुआ कबूल हो गई। किसकी? आदम हव्वा की भी और शैतान की भी, दोनों की दुआ कबूल हुई। अल्लाह ने फरमाया काला रब्बना ज़लमना अन्फुसना वा इल्लम तग़फिर लना वतरहमना लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन। दोनों ने कहा काला, दोनों ने कहा, क्या कहा? आदम हव्वा, तस्निया कैसे कहा? दोनों ने कहा। ऐ हमारे घर हमने अपने नफ्सों को पसंद गलती माफ, अगर माफ नहीं करेगा हमारे ऊपर रहम नहीं करेगा तो हम घाटा उठाने वाले बस हो जाएंगे। अल्लाह ने मारा, नुक्ता याद रखो, किस चीज का हवाला दिया उन्होंने? रब, रब बना, अरे हमारे जानते हो ये सिफत अल्लाह की ऐसी है कि जब कोई कहता है मेरे रब तो अल्लाह की रहमत झूम जाते हैं, बंदा मानता है कि मैं उसका परवरदिगार हूं, मैं उसको पाल रहा हूं, बहुत अच्छा लगता है ना, बहुत अच्छा लगता है अल्लाह तआला जब बंदा अल्लाह की सिफत रबूबियत का हवाला देता है, अरे हमारे रब, अरे मेरे रब ऐसा बोलता है तो अल्लाह की रहमत जोश में आ जाती है, अब मेरे बंदे मां क्या मांगे, देता है, तूने मेरे रब माना ना, काला रब्बना ज़लमना अन्फुसना, ऐ हमारे रब। अब जब शैतान ने देखा कि रबूबियत का हवाला दे करके इन्होंने अपने गुनाह माफ करवा लिए, इसने भी कहा काल रब फांजिरनी इला यौम युबासून, ऐ मेरे रब मेरी भी एक दुआ, देखिए इसने भी दुआ मांगी वही रबूबियत का हवाला देकर, कहा कि तुझे क्या चाहिए, कहा कि मुझे कयामत तक की मोहलत दे। अल्लाह ने फरमाया فَإِنَّكَ مِنَ الْمُنْظَرِينَ, जा मोहलत मिल गई। अब सवाल यह है कि हजरत आदम ने अगर नबी के वसीले से दुआ मांगी और कबूल हुई तो शैतान ने किसके वसीले से दुआ मांगी कबूल हो गई? जवाब उधार रहा, इसलिए कि दोनों ने रबूबियत के हवाले से दुआ मांगी। अगर हजरत आदम किसी के वसीले से दुआ मांग रहे तो दुआ कबूल हुई, या तो शैतान की दुआ कबूल हो गई है, इसके हवाले से मांगा उसने, उसके तुकाल से। जवाब उधार रहा, दोनों ने रबूबियत का हवाला दिया। ये गौर करने के बाद मैं कहता हूं कि भाई फुटपाथ की किताबें ना पढ़ो, कुरान पढ़ो, कुरान कुरान पढ़ो तो समझ में आता है, तो वसीला समझ में आता है। अच्छा, दोनों की दुआ कबूल, अल्लाह ने कहा कयामत तक मैं तुझे जिंदा रखता, अल्लाह इसको कयामत तक जिंदा रखा गया, ये दुआ है उसकी, अल्लाह ने कबूल कर लिए रबूबियत के हवाले से दुआ की उसने। तो एक से कहा गया टक्कर नहीं किया, गलती हुई, एक से कहा गया था ना कर, कर लिया, गलती दोनों से, दोनों ने रबूबियत के हवाले से दुआ मांगी, दोनों की दुआ कबूल हो गई। अल्लाह ही से मांगा जाए। अब हम ये कह रहे हैं कि शैतान को जब रादे दरगाह किया गया सजदा ना करने के लिए, बात यहां से चली थी, सजदा नहीं किया, अल्लाह ने फरमाया तुमने सजदा क्यों नहीं किया? ताकि खलक तर मिन नारी व खलक तो मिन तीन, आठवां पारा सूरह आराफ, मुझे आग से बनाया, इसको मिट्टी से, आग को ऊपर जाना है, मिट्टी को ऊपर फेंको नीचे आया, एक तो बलन चीज पर्श के सामने कैसे सजदा कर सकते, मैं सजदा नहीं करता। अल्लाह ने फरमाया मिला, चल निकल जाए यहां से, रात दरगाह कर दिया अल्लाह ने, जानते हो क्या कहने लगा? आप वो देखो सूरह आराफ, قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين। क्या बात है, ऐसा कलाम है, तबीयत मस्त हो जाती है आदमी पढ़े। आदमी को अगर बुखार हो ना तो उसे मीठी चीज दी जाए ना तो उसे कड़वी लगती है। ऐसे ही आदमी का अगर दिल बीमार हो तो कुरान हकीम पढ़ने में नहीं मजा आता, पता नहीं कौन कौन से गाने चले हैं, क्या कोई मतलब हो उसका, क्या मिलता है इससे, क्या मिलता है सिवाय तजियों का। बच्चों को देखो लगे हैं, लगे हैं बेचारे,
ये क्या मिल रहा है तुम्हें? अल्लाह की रहमतों से दूर हो तुम, शैतान के करीब हो गए हो। और उसने अपना वादा सच कर दिखाया जब अल्लाह ने कहा भाग जाए यहां से, राधे दगा करता हूं तुझको मैं, कहने लगा पाला फबिमा अगवैतनी, तूने मुझे गुमराह किया तो लाकूदन्ना लहुम सिरातकल मुस्तकीम, मैं तेरे सिरात मुस्तकीम पर बैठूंगा, तेरे सिरात मुस्तकीम पर। यानी मतलब ये कि अल्लाह जिस रास्ते पर मिलेगा वो सिरात मुस्तकीम है। ये इसको मालूम है, शैतान को मालूम है, ये और रास्तों पर नहीं है, सिर्फ इसी रास्ते पर है जिसका नाम सिरात मुस्तकीम है। लोग ये कहते हैं कि बहुत सारे रास्ते हैं और मंजिल एक है, बिल्कुल गलत है। मंजिल भी एक है, रास्ता भी एक है। हमारा रसूल एक, हमारा अल्लाह एक, हमारी किताब एक, हमारा रास्ता भी एक, मतलब हिदायत भी एक, मंजिल भी एक, जन्नत भी एक, जन्नत भी एक। ये चार चार पद पर कहां से निकालो, कौन निकाले, कहां से निकालो तुमने ये सब? अल्लाह भटकने के लिए छोड़ दे, इस रास्ते पर चले। सारे रास्ते एक तरफ जाते हैं, यानी हैदराबाद वाली गाड़ी बंबई को जाती है, हैदराबाद वाली गाड़ी को बैठ जाओ बंबई पहुंच जाओगे, कुछ वाली बात है। सारे रास्ते एक जगह जाते हैं, ऐसा कैसे? हमारा अल्लाह है, हमारा काबा है, हमारा रसूल है, हमारी किताब कुरान है, और रास्ता जो बारगाह रिसालत से अल्लाह जाता है जन्नत के दरवाजे तक, उसका नाम सिराते मुस्तकीम है, और वो भी एक है। दलील दलील ये हदीस पाक वन जाबिर رضي الله تعالى عنه قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فخط خطا وخط خطين يميني وخط خطين عن يساري ثم وضع يده في الخط الاوسط فقال هذا سبيل الله ثم تلا هذه وان هذا صراط مستقيم فاتبعوه فلا تتبعوا السبل ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيل رواه ابن ماجه في كتاب المقدمه في باب اتباع سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم امام ابن ماجہ اس حدیث پاک کو ابن ماجہ شریف فرسٹ پہلو کے اندر کتاب المقدمہ کے اندر لایا راوی حضرت جابر بن عبداللہ پوری روایت میں پڑھ دی ہے حضرت جابر فرماتے ہیں کہ ہم لوگ نبی کے پاس بیٹھے تھے قلنا ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم وی ار سیٹنگ نیئر دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے خط کھینچا ڈریو اسٹریٹ لائن آپ نے ایک سیدھا خط کھینچا اور اس کے دائیں طرف دو خط اور اس لکیر کے بائیں طرف دو خط کتنے ہو گئے 2 × 2 میک 4 چار ہو گئے نا देखो सीधा खत आपने खींचा वो खत का खतरा ही नहीं यमीन वो खत का खतरा ही नहीं ये सारी दो खत उस सीधी लकीर के दाएं तरफ और दो खत उस सीधी लकीर के बाएं तरफ और फिर आपने तुम बताया जो खत दिला उस ये देखो कई लकीरें खेलते हैं आपने उसके बाद आपने अपनी उंगली उंगली मुश्त मुबारक आपने उस सीधी लाइन के ऊपर रखा तुम बताया जो खत दिला उस बीच वाली औसत मीन्स मिडल मिडल ऑन द मिडल वन बीच वाली के ऊपर आपने हाथ रखा उंगली रखी और फरमाया हादा सबीलुल्लाह ये अल्लाह का रास्ता है जिस रास्ते पर अल्लाह मिलने वाला यही रास्ता है ये रास्ते नहीं जाते इस रास्ते में कोई रास्ता अगर मिलता नहीं और इस रास्ते से कोई रास्ता निकलता नहीं ये कोई जहरीला रास्ता इससे कोई निकलता नहीं और ना इसमें कोई जहरीला रास्ता अगर मिलता है ऐलान ये रास्ता बारगाह रिसालत से जन्नत के दरवाजे तक पहुंचता है तुमने कहा नहीं कहा सारे रास्ते के लिए जाते हैं कौन बोलता है कुरान तो नहीं बोलता हदीस तो नहीं बोलती दिमाग बोलता है और ये वही शैतान ने जिसने तुमको सिरात मुस्तकीम का डाल दिया वो बोलता है और अल्लाह के सामने चैलेंज किया उसने और फबिमा अगवैतनी लाकूदन्न लहुम सिरातकल मुस्तकीम इस आदम की वजह से मैं गुमराह हुआ हूं सजदा ना करने की वजह देख लेता हूं इसको भी और इसकी औलाद को इसकी औलाद अगर इसी रास्ते पर चल करके आएगी तो जन्नत में जाएगी ना इसी रास्ते पर बैठ जाता हूं لَاقُودَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ میں اسی صراط مستقیم پر بیٹھ جاتا ہوں اس کا مطلب وہ کسی اور راستے کے اوپر نہیں بیٹھا ہوا ہے سارے راستوں کو گمراہی کی طرف جاتا ہے اس کو بیٹھنے کی کیا ضرورت اس پر بیٹھنے کی کیا ضرورت دیکھو ابن عباس رضی اللہ تعالی انہوں نے एक हदीस लोगों ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी कि अगर आदमी नमाज में हो और वसवसा आए तो ये ईमान के अलावा हाँ आदमी के दिल में वसवसा आए जैसे कहीं बाग का ख्याल आ गया या कहीं दुकान का ख्याल आ गया ऐसे ही एट रैंडम यानी जानबूझ करके नहीं जानबूझ करके नहीं अमदन नहीं बिलकस्द नहीं आ गया तो ये ईमान के अलावा
अब कुछ लोगों ने आकर इब्ने अब्बास से कहा कि हजरत, यहूदी ये बोलते हैं कि हमारे दिल में वसवसा नहीं आता, मुसलमानों के दिल में वसवसा आता है, यहूदी कहते हैं हमारे दिलों में वसवसा होता ही नहीं, हम जब इबादत करते हैं। जानते हैं तर्जमानुल कुरान हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला ने क्या जवाब दिया, मा यस्नउ शैतानु बिल कल्बिल खराब, वीरान घर में शैतान जाकर क्या करेगा, इसको लेने के देने पड़ जाएंगे। एक बात क्या कहीं मैंने पढ़ा था कि एक चोर चोरी करने के लिए गया, वो थैली वैली उसने ले रखी थी, चादर ले रखी कि कपड़ा वपड़ा मिले, चावल गेहूं मिले, सब डाल करके बांध लूं और 9 to 11 हो जाऊं। एक घर में घुसा, देखा 2 पलंग और एक बुढ़िया और एक बूढ़ा दोनों पलंग के ऊपर सो रहे। चुपके से उसने एक खाट के पास, बुढ़िया की खाट के पास वो चद्दर रख दी कि घर में जरा देख कर क्या माल मवाल कितना, पूरे घर में ये घूमा लेकिन कुछ नहीं है, इतने गरीब थे बेचारे। ऐसे बूढ़े माँ बाप होते हैं, बच्चे उनका ख्याल नहीं रखते, बहुत गलत बात है, बहुत गलत बात है। तो ये बेचारे अकेले बूढ़ी और बूढ़ा दोनों चारपाई पर सो रहे, ओढ़ने के लिए भी कुछ नहीं, घर में घूमा जब कुछ नहीं मिला, उसने कहा कि आज मैं किस घर में दाखिल हो गया, बोनी ही गलत हो गई, अब चप्पल उठाओ और भागो, आकर के देखा तुम्हारी चादर नहीं है, कहा जा रखा था उसने, उसने देखा कि चादर बुढ़िया ने ओढ़ रखी है, भागा दरवाजे की तरफ की लगता है घर वाले जाग गए, दरवाजे के करीब पहुंचा पीछे से बुढ़िया की आवाज आती है, बेटे अब के बार आना तो बुढ़वा के लिए भी चादर लेते आना। तो ऐसा होता है, खाली घर में जब घुसता है चोर तो लेने के देने पड़ जाते हैं, इसी को कहते हैं लेने के देने पड़ जाना। वहां बेचारा कुछ चुराने के लिए गया था, चद्दर छोड़ करके आ गया, चद्दर बंद करके आ गया, लेने के देने पर जाना। मिसाल में ये पेश कर दो तो चोर ऐसे घर में क्यों जाएगा जहां लेने के देने पर जाए। अरे यहूदियों तुम्हारे दिल में ईमान है ही नहीं, वहां लेने के लिए शैतान क्या जाएगा आपकी मदद पारी करने के लिए। इसी वजह से आदमी जब सीने पर हाथ बांध लेता है नमाज में, दिल किधर होता है, यहां होता है ना, खजाना जहां होता है ना आदमी वहीं दरवाजा लगा, यहां खजाना कहीं है दरवाजा कहीं लगा रहे हैं, अल्लाह रहम करे। बस قال فبما غويت الى قدن لهم صراطك المستقيم, कहा तूने मुझे गुमराह किया तो मैं तेरे सिरात मुस्तकीम पर बैठ जाऊंगा। अरे शैतान को भी मालूम है कि जन्नत की तरफ जाने वाला रास्ता एक है, कितना पढ़ा लिखा है देखो, अरे ये फरिश्तों के दरमियान रहा है, मामूली पढ़ा लिखा है वो, और आदमी को देखता है कौन सा पॉइंट इसका कमजोर है, दुनिया में उससे ज्यादा अकलमंद कोई नहीं है, और कमजोर पॉइंट सामला है, किसी को देखता है कि सेक्स उसके पास ज्यादा है जरा में मुबतला कर देता है, किसी को दौलत की अवसर है हरामकारी में मुबतला कर देता है, भाई हुक और भाई तुरुक हलाल आने हराम आने कोई तमीज नहीं, तो कमजोर पॉइंट जानता है वो और वही से हमला करता है। तो लाख रोजन सरा तक मुस्तकीम, अच्छा एक बात, वो खड़ा क्यों नहीं है, कुरान एक ही बोलता बैठा हुआ है, तो कह रहा मैं बैठ जाऊंगा। ऐसा है कि वहां से कोई रास्ते पर आ रहा है और यहां दुश्मन खड़ा रहे, वहीं से भाग ले कि मेरा दुश्मन रास्ते में खड़ा है, और बैठा हुआ हो खाप लगाए और अचानक आदमी रास्ते पर चलते चलते आ जाए, अचानक आदमी उसके ऊपर हमला कर दे तो बौखला जाएगा, कहता मैं अचानक हमला करता हूं, तो कैसे हमला, तुम बलाम बिन बैन एदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन अयमानिहिम व अन शमाइलिहिम व ला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, मैं उसके आगे से हमला करूंगा इस रास्ते पर जो आएगा, इस पर सिराते मुस्तकीम पर, और रास्ता एक है वो जन्नत की तरफ जाने वाला एक ही रास्ता, और उसी पर बैठ जाऊंगा, उसके आगे से हमला करूंगा, पीछे से हमला करूंगा, दाएं से हमला करूंगा, बाएं से हमला करूंगा, मकसद वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, अक्सर को इसमें मैं शुक्रगुजार नहीं छोड़ूंगा। और सबसे बड़ा शुक्र क्या है, तौहीद है, अल्लाह ताला ने सूरह ज़ुमर में इरशाद फरमाया 24वें पारे में, वलिल्लाह फाबुदुकुम
हमेशा के सिर्फ अल्लाह ही की इबादत कर, यानी तौहीद को मजबूती से पकड़ कर शुक्रगुजारों में से हो जा। इसका मतलब शुक्रगुजार वो है जो तौहीद वाला है, जो ला इलाहा इल्लल्लाह को समझने वाला है, तौहीद उसके पास है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह ये शुक्र का कलिमा है। लेकिन अगर आदमी के पास तौहीद नहीं है तो इस कलिमे का कोई मतलब नहीं। सबसे बड़ा शुक्र क्या है, कुरान ने बता दिया, वलिल्लाह फाबुदु वकुन निशाकिर, अल्लाह ही की इबादत कर शुक्रगुजारों में सो जा। यानी सबसे बड़ा शुक्र यह है कि आदमी सिर्फ अल्लाह की इबादत करे, यानी तौहीद सबसे बड़ा शुक्र है। और मैं तौहीद पर अक्सर तो नहीं रहने दूंगा। आज कितने मुसलमान है, वमायून अक्सर बिल्लाह इल्ला वहुम मुशरिकून, कितने ईमान का दावा करने वाले शिर्क में मुब्तला। हमारा अल्लाह एक, हमारा रसूल एक, हमारा क़िबला एक, हमारी किताब एक, हमारा रास्ता एक, हमारी मंजिल जन्नत एक, हमारी मंजिल रिज़वान इलाही एक, सिरात मुस्तकीम एक रास्ता, एक रास्ता, और सिर्फ एक ही फिरका जन्नत में जाएगा। दलील दलील यह हदीस पाक وار عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ياتين على امتي ما تعالى بني اسرائيل احد من مال بن دال حتى ان كان منهم من اتى امه ولا ان يتلقى في امتي من يسن ظالما। अगर तमाम तिर्मिजी, तिर्मिजी शरीफ के अंदर ये रिवायत किताब उल ईमान के अंदर लाए, बाब इफ्तिराक हादिल उम्मा के अंदर रावी मशहूर सहाबी हजरत अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न आस रजी अल्लाह फातिह मिस्र है, हजरत अमर इब्न आस फरमाते हैं अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न आस कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मेरी उम्मत के ऊपर वही कुछ आने वाला है जो इससे पहले बनी इसराइल को बना चुका है। जितनी मुसीबतों से वो दूचार हुए, जितनी गलतियां उन्होंने की, तुम भी करोगे। और देखो आगे वही बनी इसराइल तफरकत अला सिनतैन व सबईन मिल्लतन, यहूदी 72 फिरकों में बन गए। देखो जन्नत में जाने वाला जो एक है, जो जहन्नम से बचा लिया जाने वाला जन्नत की तरफ जाने वाला है। फरमाया मा अना अलैहि व सहाबी, जिस पर मैं और मेरे सहाबा है। अभी मैंने बताया कि नबी सिराते मुस्तकीम पर यासीन वल कुरान अल हकीम इन्नक लमिन अल मुरसलीन अला सिरात मुस्तकीम, मेरे नबी सिराते मुस्तकीम पर और सहाबे किराम भी सिराते मुस्तकीम पर, रास्ता ही देखिए 72 फिरके जहन्नमी, ये एक फिरका जन्नत में जाने वाला। रिपीट करो, हमारा अल्लाह एक, हमारा रसूल एक, हमारी किताब एक, हमारा क़िबला एक, जन्नत की तरफ जाने वाला रास्ता एक, और इस रास्ते पर चल करके जन्नत में जाने वाला फिरका भी एक, सारे फिरके नहीं। चलिए पहचान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ बताई है क्या, एक पहचान तो यही है मा अना अलैहि वसहाबी, जिस पर मैं और मेरे सहाबा। सवाल यह है कि नबी के जमाने में क्या चीजें थी, दो ही चीजें थी, कुरान और सुन्नत, वही आप लेकर के गए सहाबा, दो ही चीज है। और उन्हीं दोनों को लेकर आदमी हिदायत पर रह सकता है। हिदायत का अपोजिट क्या है बोलो, हिदायत का अपोजिट जलाल, यही ना, हिदायत जलाल। मैं यहदी अल्लाह फला मुज़िल्ला व मैं युज़लिल फला हादिया, पढ़ते हैं अल्लाह जिसको हिदायत दे उसे कोई जलालत में नहीं डाल सकता, जिसे जलालत में डाल दे उसे कोई हिदायत नहीं। गोया कि हिदायत का अपोजिट जलालत है ना, ये तो एक बच्चा भी जानता है। मक्तब में उस्ताद लिखवा देता है बेटे हिदायत, इसका अपोजिट लिखो जलालत, राह पर गुमराह, ऐसा अपोजिट लिखवाते। अच्छा आइए हदीस सुनते हैं, हदीस इस वार अभी हुए ने करसी अल्लाह तआला ने कहा कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नी कद तरक्तु फीकुम शैयन लन तदिल्लु बादहुमा किताब अल्लाह व सुन्नती वलन यतफरका हत्ता यलका अली अलहौद, रवाहु हाकिम फिल मुस्तदरक फी किताब अली, हजरत इमाम हाकिम रहमहुल्लाह अपनी हदीस की किताब मुस्तदरक अल सहीह में किताबुल इल्म के अंदर ये रिवायत लाए, और ये पूरी रिवायत मैंने रिफर की हजरत अब्दुल्लाह हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने से रिवायत करा दिया। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया बेशक मैंने तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़ दी हैं, देखो वलन लन तदिल्लु बादहुमा, इन दोनों को अगर पकड़े रहे तो जलालत पर नहीं पड़ सकते, यानी हिदायत पर रहोगे। देखो जलालत यहां आया, जलालत पर नहीं रहोगे यानी हिदायत पर रहोगे। वो दोनों चीजें क्या है, किताब अल्लाह की सुन्नत, अल्लाह की किताब और रसूल की सुन्नत। अब बताइए इमामों से पहले, इमामों से पहले यही ये दोनों चीजें थी ना, अल्लाह की किताब और रसूल की सुन्नत।
कोई भी मामला आता तो किताबुल्लाह की तरफ रुजू किया जाता, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की तरफ रुजू किया जाता, कोई भी मसला आता। ये दोनों चीजें थी, इसी वजह से तमाम अइम्मे किराम, खासतौर से चारों अइम्मे किराम ने यही बात कही है जो इस हदीस में है, यही दोनों चीजें पकड़ ली। चलिए हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का कौल देख लेते हैं, जिसे सालिह फुल्लानी ने अपनी किताब इकाब हमम उलिल अफसार के अंदर नकल फरमाया है। हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया, इदा कुल्तु कौलन युखालिफु किताब अल्लाह व खबर रसूल फतरुकु कौली। जब मैं कोई ऐसी बात बोलूं जो किताब अल्लाह और रसूल की हदीस के खिलाफ हो, कुरान के खिलाफ और हदीस के खिलाफ, फतरुकु कौली, तो मेरी बात मत मानना, देखो मेरी बात छोड़ दो। देखो ये इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का कौल है, आप भी नहीं कह रहे हैं इस हदीस में कि इन्हीं दोनों चीजों को थामे रहना, अल्लाह की किताब को और मेरी सुन्नत को। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे, इदा कुल्तु कौलन, मैं कोई ऐसी बात कह सकता हूँ, गड़बड़ी मुझसे हो सकती है, नबी से गलती नहीं होती, मैं तो उम्मती हूँ। इदा कुल्तु कौलन युखालिफु किताब अल्लाह व खबर रसूल फतरुकु कौली, जब मैं कोई ऐसी बात बोलूँ जो किताब अल्लाह और सुन्नत रसूल के खिलाफ हो, उसे छोड़ दो, मेरी बात छोड़ दो। ये हुआ ये हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का कौल है। मशहूर इमाम हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, उनके कौल को मनाकिबुल इमाम शाफी में इमाम बहती रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र किया। इमाम बहती ने किताब लिखी है इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की मनकबत में, मनाकिब इमाम शाफी लिल बहती, उसके अंदर हजरत इमाम शाफी का कौल है, इदा वजदतु फी किताबी खिलाफ सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकूलु बि सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया वो दौड़ो मांगो, इदा वजदतु फी किताबी खिलाफ सुन्नत रसूलुल्लाह, जब तुम मेरी किताब में ऐसी बात पाओ जो खिलाफ सुन्नत हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के खिलाफ हो, तो अल्लाह के रसूल की सुन्नत को ले लो, वो दौड़ो मा कुल्तु, जो मैंने कहा उसे छोड़ दो। यही बात हजरत इमाम शाफी ने भी कहा, वही जो हदीस में के गुमराह नहीं होगे जब तक कि इन दोनों को पकड़े रहोगे अल्लाह की किताब और सुन्नत। किताब जब तुम की किताब खिलाफ सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकूलु बि सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दौड़ो मा कुल्तु। हजरत इमाम शाफी ने फरमाया, जब तुम मेरी किताब के अंदर ऐसी बात पाओ जो खिलाफ सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, तो मेरी बात को छोड़ दो, सुन्नत रसूल को पकड़ लो, इसलिए कि सुन्नत रसूल किताबुल्लाह को पकड़ने ही में हिदायत है, और आदमी उसको पकड़ ले तो कभी गुमराह नहीं हो सकता। तीसरे इमाम रह गए हजरत इमाम मालिक। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का यह कौल नकल किया है इब्ने हज्म ने उसूलुल अहकाम के अंदर, जो उनकी किताब है। इस तरह हजरत इमाम मालिक फरमा रहे, इमाम दार हिजरा हदीस की पहली किताब लिखने वाले मुवत्ता इमाम मालिक हजरत फरमा रहे कि इन्नमा अना बशर उख्ती व उसीब, मैं एक इंसान हूं, मुझसे गलती भी होती है और इस्तेहाद में कभी सही भी कहता हूं, कभी गलत भी कहता हूं। फंजुरूफी राही, मेरे फतवे पर गौर करो, मेरे फतवे को देखो। फमा वाफकल किताब व सुन्नत फखुदु वमा लम युवाफकल किताब व सुन्नत फतरुकु, किताब व सुन्नत के जो मुआफिकों से ले लो और किताब व सुन्नत के मुआफिक जो ना हो मेरा फतवा छोड़ दो। ये भी बात हजरत इमाम मालिक ने फरमाई, वही तो हदीस में किताब अल्लाह की सुन्नत, अल्लाह की किताब और रसूल की सुन्नत, इन दोनों को अगर मजबूती से पकड़े रहोगे कभी गुमराह नहीं होगे। और चौथे इमाम हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मनाकिबुल इमाम अहमद बिन हंबल के अंदर भी मौजूद है, अल्लामा अल्बानी सिफत सलात नबी के अंदर भी लाए हैं, हजरत इमाम अहमद बिन हंबल ने फरमाया, मन रद्दा हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हुआ अला शफा हलाकतिन, जिस आदमी ने रसूल की हदीस रद्द कर दी किसी आदमी के कौल के मुकाबले में, जो फला साहब ने ऐसा कहा मैं हदीस को नहीं मानता, वो तबाही के करारे के ऊपर है, हलाकत के करारे के ऊपर है, वो गुमराह हो गया। वो हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने भी कहा है कि उन्हीं दोनों चीजों की तरफ लौटो, अल्लाह की किताब और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की तरफ, यही दोनों चीजें हैं, इन्हीं को लेकर के हम ये रास्ता तय करेंगे। कौन सा रास्ता? यही सिरात मुस्तकीम, और सिरात मुस्तकीम का रास्ता तय इसी सूरत में होगा जब हम किताब सुन्नत का तोशा लेकर के इस रास्ते को ऊपर चले जाते। ये रास्ता एक है और इसको तय करने के लिए वही नुस्खा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें दे करके गए हैं। आइए उस हदीस पाक का तर्जुमा देख लेते हैं। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नी कद तरक्तु फीकुम शैअैन, बेशक मैंने तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़ दी हैं, दो चीजें देखो, लन तदिल्लु बादहुमा, इन दोनों के बाद कभी गुमराह नहीं होगे। देखो दो ही बातें,
दोनों के बाद किताब अल्लाह की सुन्नत, अल्लाह की किताब और मेरी सुन्नत, वही ये तो फर्रका हत्ता ये निकाल ये हौज, ये दोनों एक दूसरे से अलग नहीं हो सकते यार, तक मेरे पास हौज के ऊपर आ जाए। गौर फरमाइए, हौज का तज़किरा है क्या क्या, और किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल दोनों को मिला करके हौज का मामला तुलाया, जानते हैं हौज कौसर का तज़किरा क्यों आया? इसलिए कि मैदान में हश्र में बड़ी गर्मी होगी, वहां साए की जरूरत है और वहां पानी की जरूरत है, साया सिर्फ एक जगह और पानी एक जगह, साया सिर्फ अल्लाह के अर्श का और पानी सिर्फ हौज कौसर पर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। इसका मतलब यह हुआ कि साया ला इलाहा इल्लल्लाह के पास और पानी मोहम्मद रसूलुल्लाह के पास, तीसरी कोई जगह नहीं है कि आदमी पर आगे पर आ जाए। अब लोग आ रहे हैं पानी पीने के लिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखेंगे कि कुछ लोग वहां झगड़ रहे, बोले कौन है तो मेरे उम्मती आंदो इनको, कहा कि अल्लाह के रसूल आपको मालूम नहीं कि आपके जाने के बाद आपने दो चीजें दी थी ना, इन्होंने आपके बाद माँ आदो सुबह इन्होंने आपके बाद क्या क्या चीजें ईजाद कर लिया, विदाते ईजाद कर ली थी इन लोगों ने, नई नई चीजें दीन में मिला ली थी जो दीन में नहीं थी। अल्लाह के रसूल फरमाएंगे सुकल सुकल मर गई आबादी, अरे हटाओ हटाओ इनको, इन्होंने मेरे बाद दीन में तब्दीलियां कर दी थी। देखो इसी वजह से कहा गया कि किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल लेकर के जो जाएगा अल्लाह के रसूल कहेंगे आओ मेरे हाथ से हौज़े कौसर का जाम लो, और जो लोग इन दोनों को छोड़ करके गए हैं उन्हें हगा दिया जाएगा हौज़े कौसर से। इस वजह से इन दोनों के तस्करे के साथ हौज़े कौसर के तस्करे को जोड़ा गया, भले ये तफर्रका हत्ता यरिदा अलैहिल हौज़, कुरान और हदीस दोनों एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते जब तक कि हौज के ऊपर ना आ जाए। कुरान और हदीस के कुरान और हदीस के तस्करे के साथ हौज का तस्करा क्या माना था, क्या माना रखता है? यही कि कुरान और हदीस को लेकर के अगर पहुंचो तो वहां पानी मिलने वाला है, वाला पानी मिलने वाला नहीं, चाहे कुछ भी लेकर के जाओ, ये दोनों चीजें अगर लेकर के नहीं जाओ हकाल दिए जाओ, पानी मिलने वाला नहीं है। इसी वजह से कुरान और सुन्नत इन दोनों के तज़किरे के साथ जिक्र किया गया हौज़ का, जिक्र किया गया हौज़ का। और एक बात और याद रखिए, बिदात बहुत खतरनाक है शिर्क की तरह जी, शिर्क शिर्क को मैं समझाता हूं कैसे चीज कितनी खतरनाक चीज। इससे पहले मैं एक बात बोलूं, अल्लाह फरमाता है ऐ मेरे बंदो तुमने जो कुछ मांगा मैंने तुम्हें दिया, मानते हो कि नहीं? अरे तुम्हारा रोया रोया उसके एहसान उतरे दबा हुआ, जो बैठे हुए सांस ले रहे हो ना, तो दुनिया की कौन सी ताकत है तुम्हें दे रही है फ्री में, अभी ऑक्सीजन ना रहे, ये दरअसल जो हमारे सामने है जानते हैं ये कार्बन डाइऑक्साइड ले लेते हैं उनकी गजा है और ऑक्सीजन छोड़ देते हैं जो हमारी गजा है, कैसा निजाम है ये मालूम है कि कोई अंधेर नगरी नहीं है, सिस्टमेटिक एक मैथमेटिकल निजाम है ये, और ये उन्हीं लोगों के ऊपर खुलता है जो आदमी गौर करता है। इसी वजह से गौर करने के लिए कहा गया है, गौर करो अफला तफक्करून अफला याकिलून, क्या आत्म से काम नहीं लेते, क्या गौर फौर नहीं करते। और एक बात बोलता हूं, आप ना रहे इस पेड़ के क्या बिगड़ने वाले, कुछ नहीं ना, चले गए पेड़ तो नहीं है, ठीक है। ये सूरज आप ना रहे सूरज के क्या बिगड़ने वाले, लेकिन सूरज ना रहे आपका बिगड़ जाएगा। आप ना रहे हवा का क्या बिगड़ने वाला है, लेकिन हवा ना रहे आपका बिगड़ जाएगा। इसका मतलब ये सारी चीजें आपकी खिदमत लगी रहेंगी, ये अल्लाह का एहसान है आपके ऊपर, रोमा रोमा एहसानों के लिए दबा हुआ है, और तुम हो शैतान के रास्ते पर, तुम हया नहीं आती तुम्हें, शर्म नहीं आती, गैरत नहीं आती तुम्हें, एहसान जो अंदर जाती है बाहर आती है, अंदर का एहसान है, तुम्हें हया नहीं आती गुनाह करते हुए और गलत रूप पर चलते हुए सिरात मुस्तकीम को छोड़कर दूसरे रास्तों पर चलते हुए तुम्हें हया नहीं आती, तुम्हारा रोमा रोमा अल्लाह तबारक व तआला के एहसानों के लिए दबा हुआ है। मरने के बाद पता चलता है क्या होना चाहिए। हाँ, तो मैं ये कह रहा था तुमने जो मांगा मैंने दिया, अल्लाह फरमाता है सूरह इब्राहिम में वआताकुम मिन कुल्ली मा सअलतुमू, तुमने जो मांगा जो सवाल किया मैंने तुमको दिया, सब कुछ दे दिया। मैं तुमसे एक चीज मांग रहा हूं, ए ये लेकर के जाओ चल से, और ये अगर समझ में आ गया तो जलसा कामयाब है और आपका यहां आना मुबारक हुआ, और ये समझ में आ गया तो समझो जो कुछ खर्चा हुआ जो कुछ परेशानी हुई आपको आने में एक रास्ते पर लग गए, सिरात मुस्तकीम पर लग गए। क्या अल्लाह ये फरमा रहा है तुमने जो मांगा मैंने दिया, अच्छा क्या क्या मैंने नहीं दिया तुम्हें,
अच्छा सिर्फ मैं एक चीज मांगता हूं। अच्छा वो चीज जो मांग रहा हूं किसी और को नहीं देना। अरे जो चीज मैं मांग रहा हूं वो किसी और को नहीं देना, सिर्फ मुझे ही देना। क्या? मेरी बंदगी, ये इबादत, इसी का नाम तो है। मैंने सब कुछ दिया मेरे बंदो, मैं तुमसे एक चीज मांगता हूं, मेरी बंदगी, ये किसी और को मत देना। अगर तुमने किसी और को दे दिया तो क्या करता हूं तुम्हारा वो देखो। आइए पहले हदीस देखते हैं उसके बाद आने पहले आयत देख लेते। चलिए इन्नहु मन यशरिक बिल्लाहि फकद हर। अच्छा कैसे उसको एक मिसाल से समझो। आइए पहले वो हदीस पढ़ते हैं और हदीस के अंदर जो मिसाल दी गई है, और अजीब बात तो ये है कि उस हदीस को इमाम बुखारी किताबु तौहीद में लाया। आइए हदीस पढ़ लेते। हदीस हदीस किस तरह वान गरादिन كالب المغيرة يعني المغيرة قال قال سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه لو رأيت رجلا مع امرأتي لضربته بالسيف غير مستحيل. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أتعجبون من غيرة سعد؟ والله لا أنا أغير منه والله أغير مني، ومن أجل غيرة الله حرم الله الفواحش ما ظهر منها وما بطن، ولا أحد أحب إليه العذر من الله، ومن أجل ذلك بعث الله المبشرين والمنذرين، ولا أحد أحب إليه المدحة من الله من اجل ذلك بعد الله الجنه. رواه البخاري في كتاب التوحيد. حضرت امام البخاري رحمه الله عليه اس حدیث پاک کو کتاب التوحید میں لائے. سانس روک کر سنو پوری حدیث پڑھ جائیے، توحید کی تیر ہے، شرک کی شین نہیں ہے، لیکن امام بخاری اس کو کتاب التوحید میں لا رہے کیا بتانے کے لیے؟ ذرا وہ حدیث دیکھیے. سعد بن عبادہ ایک صحابی ہے، بہت ہی غیرت والے، بہت ہی اسے ہر صحابی غیرت مند ہے، کہنے لگے میں اتنا غیرت مند ہوں لو رأيت رجلا ما امرأتي لغربته بالسيف غير مسفين. اگر میں اپنی بیوی کو کسی غیر مرد کے ساتھ دیکھ لوں قابل اعتراض حالت میں تو لغربته بالسيف I will kill both of them، تلوار سے مار دوں گا دونوں کو، معافی کا تو سوال پیدا ہی ہوتا ہے. دونوں کو مار دوں گا میں. یہ کون بولا؟ حضرت سعد بن عبادہ. کہ اگر میں کسی آدمی کو اپنی بیوی کے ساتھ تنہائی، اپنی بیوی تنہائی میں دیکھ لوں کسی غیر مرد کے ساتھ قابل اعتراض آئے تو جینے کا حق نہیں ہے، مار دوں گا مجھے. یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی کہ سعد نے ایسی بات کہی ہے. فبلغ ذلك رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ بات پہنچی، آپ نے فرمایا صحابہ سے اتعجبون من غیرت سعد؟ تمہیں سعد کی غیرت پر تعجب ہے؟ والله لا انا غیر من سعد، سے زیادہ غیرت مند سعد غیرت مند ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میں اپنی بیوی کو کسی غیر آدمی کے ساتھ دیکھ لوں تو مار دوں گا میں اس کو، میں سعد سے بھی زیادہ غیرت مند ہوں. وہ غیرت کی بنا پر کہہ رہے ہیں نا، ان سے زیادہ غیرت مند اور اللہ مجھ سے زیادہ غیرت مند. اپنی بیوی کے اندر کسی مرد کی شرکت گوارا نہیں کر سکتا اگر غیرت مند ہے تو. اور ایک صحابی، اور اس کے بعد اللہ کے رسول سے زیادہ غیرت مند، اور اللہ اس سے زیادہ غیرت مند. بولو آدمی جب اپنی بیوی کے اندر کسی غیر کی شرکت گوارا نہیں کر سکتا اور یہ کہتا ہے کہ میں اس کو مار دوں گا، بولو اللہ کی بندگی میں اگر کوئی آدمی اس کی وہ اس کو شریک کرتا ہے تو بتائیے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو چھوڑے گا؟ دنیا میں ہر قانون کے اندر چوری کرے سزا معاف ہو جاتی ہے، مار کر کے پولیس چھوڑ دیتی ہے یا کچھ سزا دے دیتی ہے. قتل کرتا ہے آدمی اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں، ثبوت نہیں ملتا وغیرہ وغیرہ. لیکن ایک گناہ ایسا ہے آدمی کا کہ حکومت معافی نہیں کرتی، دیش دروہ. اگر کوئی ملک سے غداری کرتا ہے اس کی سزا صرف موت ہے، معافی نہیں ہوتی، سوال ہی نہیں. ہر گناہ کی معافی ہے، قاتل کو بھی معاف کر دیا جاتا ہے، چھوڑ دیا جاتا ہے، لیکن ایک گنہگار کو چھوڑا نہیں جاتا. وہ دیش دروہ کیوں؟ اس لیے کہ وہ ملک سے بغاوت کا مرتکب ہے. ایسے ہی اللہ زانی کو بخش دے گا، اللہ چوری کرنے والے کو بخش دے گا، اللہ اور گناہ کرنے والے کو بخش دے گا. اور اس نے کہا بھی ان اللہ یغفر ما یوش ان اللہ لا یغفر ما یشرک بھی ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ تمام گناہ کو بخش سکتا ہے سوائے شرک کے. کیوں؟ اس لیے کہ جس طریقے سے ہر گناہ کو حکومت
माफ कर देती है, अर्जुन को माफ कर देती है, लेकिन देश द्रोही को माफ नहीं करती, बगावत को माफ नहीं करती, बाकी को माफ नहीं करती। ऐसे ही अल्लाह हत्ता को माफ कर सकता है, लेकिन शिर्क अल्लाह की कायनात से बगावत है, अल्लाह के साथ बगावत है, उसकी हुकूमत के साथ बगावत है, अल्लाह शिर्क करने वाले को छोड़ेगा नहीं। और उसके लिए क्या है, वही है, इन्नहु मन युशरिक बिललाहि फकद हर्रमल्लाहु अलैहि जन्नत, अल्लाह तबारक व तआला ने शिर्क करने वाले के ऊपर जन्नत हराम कर दी। देख रहे आप, कोई आदमी गवारा करेगा कि मेरी बीवी जिसको मैं तमाम सहूलतें देता हूं, फैसिलिटीज देता हूं, किसी गैर मर्द के साथ खाई जाए? अल्लाह फरमा रहा है मैंने सब कुछ तुझे दिया मेरे बंदे, मैं तुझे एक चीज मांग रहा हूं, और किसी चीज को मत देना। ये कोई और भी कहता है, अरे मुझे झाड़ू से मारने चलेगा, मुझे 10 गालियां देने चलेगा, मेरी नाफरमानियां करने चलेगा, लेकिन मेरे बिस्तर को छोड़कर कहीं और मत देना। ये तो कहता है ना, एक चीज किसी को मत देना। अल्लाह ये फरमा रहा है मेरे बंदे मेरी सारी चीजें तुम्हें दे दी, एक चीज में मांगता हूं, वो चीज किसी को ना देना, मेरी बंदगी, मेरी इबादत। अल्लाह, और पूरे कुरान में घुमा घुमा करके मुख्तलिफ पैराए में मुख्तलिफ अंदाज में इस हकीकत को वाज़े किया गया है। यहां ठहर जाओ, आपने शिर्क का मतलब क्या समझा? सांस रोक कर सुनो भाई, गैरुल्लाह के सामने रुकू करना, गैरुल्लाह के सामने सजदा करना, गैरुल्लाह के सामने नजरों नियाज चढ़ाना, ये सारी चीजें अल्लाह के लिए है और ये इबादत है, ठीक है, ये अल्लाह के अलावा किसी को नहीं। कुछ चीजें और भी है जो शिर्क के दायरे में आती है। हाँ, वो भी शिर्क के दायरे में आती है जी हाँ। अब आइए देखते हैं पूरी पढ़ दी और इस कि 10 आदमी आए, 9 आदमियों ने बैत के लिए हाथ बढ़ाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे बैत ले ली, एक आदमी ने हाथ बढ़ाया तो आपने हाथ खींच लिया। लोगों ने कहा अल्लाह के रसूल, बाया तक किस सतह में तरक कहा, आपने 9 से तो बैत के लिए हाथ बढ़ा दिया, इस आदमी को छोड़ दिया, आपने हाथ खींच लिया, क्या बात? अरे कहा देखते रहो, इन आरे कभी मतन ताबीज पहने हुए हो, देख रहे रे ताबीज पहने हुए हो। उस आदमी को मालूम हुआ, झट से उसने क्या किया, जिस आदमी ने तावीज लटकाई उसने शिर्क किया। देख रहे हैं, ये भी एक शिर्क है। ले लोगों का भरोसा किस पर आ गया, धागे के ऊपर। अरे जिस कौम का भरोसा और एतमाद धागे के ऊपर आ जाए उस कौम का तो बुरा ही हाल है, उस कौम को मिटने से कौन बचा सकता है? मजबूत सहारा छोड़ करके धागे पर सहारा किया, शर्म नहीं आती। दूसरी हदीस, हदीस हदीस की तरह, मां नबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اخذ عقدة ثم نفث فيها فقد سحر ومن سحر فقد اشرك ومن تعلق شيئا في ليله رواه النسائي في كتاب الايمان بشرعي حضرت امام نسائي رحمۃ اللہ علیہ نسائی شریف جو حدیث کی کتاب اس کے اندر لائے ہیں کتاب الایمان کے اندر حضرت ابو ہریرہ اس روایت کرا لیں حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے گرہ لگائی وہ گھنٹہ بناتے نا گھنٹہ کیسے ہوتا ہے ایسے گرہ لگا من عقد عقدۃ جس نے گرہ لگائی ثم نفث فيها یہ بند ہو گئے اس جس نے گرہ لگائی من عقد عقدۃ जो शय लटकाई अल्लाह उसको उसके हवाले कर देता, तूने चीज लटकाई ना ये तेरा क्या बना लेती है क्या बिगाड़ लेती है तू जान। अल्लाह, अब देख रहे ये सारी चीजें शिर्क है। और एक चीज और बहुत खतरनाक है, वो ये है कि अल्लाह की बात को छोड़ करके, रसूल की बात को छोड़ करके, पीर साहब, इमाम साहब, फला साहब, इन लोगों की बात को ले लेना। कैसा है,
पीरों की बात को, उलमा की बात को, मौलवियों की बात को ले लेना, रसूल की बात को रद्द कर देना, ये भी एक तरीके का शिर्क है। ऐसे हदीस हदीस इस तरह वार अबी इब्न हातिम قال اتيت النبي صلى الله عليه وسلم وفي عنقي صليب من ذهب فقال يا عدي اطرح عنك هذا البخل وسمعته يقرا برات يقرا في سوره برات اتخذوا احبارا ورهبانا اربابا من دون الله فقال انهم لم يكونوا يعبدونهم ولكنهم كانوا اذا احلوا لهم شيئا استحلوا واذا حرموا عليهم شيئا حرموا رواه الترمذي في كتاب التفسير حضرت امام الترمذي ترمذي شریف کتاب التفسیر کے اندر یہ پوری روایت اسی طریقے سے رائے پوری روایت کے مطابق یہ عادت کے مطابق یہ میری ہیبٹ ہے یہ میری عادت ہے حدیث پڑھتا ہوں تو پوری پڑھتا ہوں آیت پڑھتا ہوں تو پوری پڑھتا ہوں اور اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتا میں قرآن کی تفسیر کر کے اور حدیث بیان کر کے میں ہٹ جاتا ہوں مجھے لوگوں کی وجہ سے جانم لینی ہے مجھے کیا پڑھی ہے مجھے کیا پڑھی ہے حق بات بتا دینا ایک بات بولتا ہوں حق حق کی بات آئی ہے حق ایک ہوتا ہے صراط مستقیم بھی ایک ہے حق ایک اور اس کو اتنی آیتیں ہیں اللہ اکبر چلیے ایک آیت پڑھ لیتا ہوں سورہ یونس کے اندر اللہ نے فرمایا فما ذا بے اور اس کے بعد جو کچھ ایسا گھوم رہی ہے حق ایک ہے جی گائے بھی گابن اور بیل بھی گابن ایسا نہیں ہوتا گائے ہی گابن ہوتی حق کے بعد کیا رہے گا مسئلہ گمراہی کے جی اور فرمایا گیا سورہ حج ذالک بان اللہ هو الحق وان ما يدعون من دونه هو الباطل جان لو کہ اللہ ہی حق ہے اور اس کے علاوہ جو کچھ ہے سب باطل ہے اللہ یہاں دیکھیں حق اور باطل کا تقابل کیا گیا ہے ذالک بان اللہ هو الحق وانما يدعون من دونه هو الباطل یا تو یہ شیشہ ہی ہے یا لوہا ہے لوہا بھی اور شیشہ بھی کیسے ہو سکتا ہے اس میں یا تو پانی ہے یا کچھ اور چیز ہے تو یا تو پانی ہو گیا کچھ اور ہو گیا ایک ہی چیز ہوگی دونوں چیز کیسے ہو سکتی ہے اس میں بھائی اللہ حق کی بات ہے آپ دیکھو یہ جو حدیث پڑھی گئی بہت پیاری غور سے سنیے ابھی ابن حاتم ابھی اسلام نہیں لائے عیسائی نہیں یہ آئے اور کہتے ہیں کہ اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نبی کے پاس آیا وفی عنقی صلیب من ذہب میرے گلے میں سونے کا کراس تھا ایسا وہ جو عیسائی لوگ بناتے ہیں اپنے اس کو ایسے ایسے کوئی خطرہ ہوتا تو یا کوئی چیز دیکھتے تو ایسے ایسے کراس بناتے ہیں تو یہ کراس جو ہے یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ان کے عقیدے کے مطابق جو سولی دی گئی سولی تھی اور کراس کی شکل ایسے ہوتی تو وہ سونے کا کراس میرے گھر میں تھا اس کو دیکھتے ہی نبی نے فوراً کہا اتنا خندہ الوطن اے عدی اس بت کو اپنی گردن سے نکالتے ہیں سوال یہ ہے کہ وہ گردن میں تو سونے کی صلیب ڈالی ہوئی تھی وہ بت کا ہے سونے کا کراس ہے وہ بت کا ہے غور سے سنیے مسئلہ سونے کے کراس کا نہیں ہے مسئلہ اس عقیدے کا ہے جو اس سونے کے کراس کے ساتھ جڑا ہوا ہے نہیں سمجھے ارے بھائی سونے کا کراس ہے نبی نے کہا یہ بت اتار تھے اب آپ کہیں گے کہ اس کراس کے اندر کیا ہے تو سونے کا کراس ہے اسے کیا لینے دینا ہے یہ بت کیسے ہوا سونے کا کراس یہ بت نہیں ہے در حقیقت اس سونے کے کراس کے ساتھ جو عقیدہ جڑا ہوا ہے یہ جو پہنے رہے گا اس پر حضرت عیسیٰ کا سایہ ہے امام صاحب بات لیا امام حسین کا سایہ ہے دیکھیے آپ یہ دھاگا بات لیا فرق پیر صاحب کا سایہ ہے یہ جو مسئلہ دھاگے کا نہیں مسئلہ امام زامن کا نہیں مسئلہ تعویز کا نہیں اس سے جڑے ہوئے عقیدے کا ہے کہ یہ بناتا اور بگاڑتا ہے در حقیقت یہی تو شرک ہے کہ آپ کا عقیدہ اللہ سے ہٹ کر کے دوسرے پر ہو گیا یہ کہہ رہے ہیں کہ اے عدی اس بت کو اپنی گردن سے نکال دے ارے وہ تو سونے کا کراس ہے بت کا ہے لیکن اس سونے کے کراس کے ساتھ عقیدہ جڑا ہوا ہے ان کا کہ جو یہ کراس اپنی گردن میں ڈال لے گا اس کے اوپر حضرت عیسیٰ کا سایہ ہے اس کا کچھ نہیں بگڑ سکتا برابر ہے اسی وجہ سے وہ کوئی خطرے والی چیز دیکھ کر کے کراس بناتا اسی نے کو کہا اچھا اچھا میں اتار کر اور میں نے سنا کہ آپ سورہ توبہ کی آیت پڑھ رہے ہیں یہ سونے کا صلیب دیکھ کر کے اور یہ کہنے کے بعد کس بت کو اتار کر کیا پڑھ رہے ہیں آپ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله انہوں نے اپنے علماء کو اور اپنے پیروں کو اپنے درویشوں کو اللہ کے علاوہ رب بنا لیا ہے فوراً حضرت عدی نے ٹوک دیا کہ اللہ کے رسول کیا کہہ رہے ہیں
हम अपने पीरों की इबादत थोड़ी करते हैं, उनके सामने सजदा थोड़ी करते हैं। लम यकूनू याबुदूनहुम, हम उनकी इबादत कहां करते हैं, हम उनके सामने सजदा कहां करते हैं, हम उनके सामने नजर नियाज कहां रखते हैं। और आप कैसे कह रहे हैं कि हम मुशरिक हो गए और अल्लाह के अलावा रब बना लिया हमने अपने पीरों को अपने उलमा को। अल्लाह के रसूल ने एक बात कहा, हमा इन्नहुम लम यकूनू याबुदूनहुम, ठीक है तुम की इबादत नहीं करते ना, लेकिन एक बात बोलो, ولكنهم كانوا اذا احلوا لهم شيئا استحلوا واذا حرموا عليهم شيئا حرموا। तुम्हारे उलमा तुम्हारे पीर किसी चीज को हलाल कहते हैं तो बिला तफ्तीश के कुरान और हदीस देखे बगैर या तौरात देखे बगैर इंजील देखे बगैर तुम उसको हलाल समझ लेते हो। हाँ ये तो है लगे कहा कि अगर किसी चीज को हराम कहते हैं तो चुपचाप मान लेते हो, किताबें देखने की जरूरत नहीं, किसी से पूछने की जरूरत नहीं, किसी तहकीक की जरूरत नहीं, तुम तहकीक नहीं करते, वो मौलवी ने कह दिया तुमने मान लिया, हलाल वो हलाल, एक चीज को हलाल कह दिया चुपचाप मान लिया, एक चीज को हराम कह दिया तुमने मान लिया, तहकीक नहीं की, तुम ये काम करते हो ना, कहा कि अल्लाह के रसूल ये काम करते, कहा कि यही तो रब बनाना है, यही तो रब बनाना, और अल्लाह के अलावा रब बनाना शिर्क है। इसका मतलब ये कि आंखें बंद करके मौलवी की बात मान लेना, कुरान और हदीस की तहकीक ना करना, ये भी एक तरीके का शिर्क है। इस शिर्क में कितने लोग मुब्तला है, हया नहीं आती हम लोगों को। और ये रिवायत इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह किताब तफ़सीर के अंदर लाया है, ये भी एक तरीके का शिर्क है। और शिर्क के बारे में याद रखिए, इसके मुर्तकिब की बख्शिश हो ही नहीं सकती, चाहे नाम अब्दुल्लाह या अब्दुल रहमान हो। जी बाज लोग कहते हैं कि ये जो आयतें हैं ये बुतों के लिए, अभी मैंने वो इब्ने अब्बास की रिवायत पेश की कि ये जो पांच बुत बनाए गए थे ये अस्मा और रिजालिस वाले हैं, ये वलियों के थे, तो कैसे कहा जा सकता है कि ये बुतों के लिए, अरे वलियों के तो बुत बनाए गए, लिहाजा इस बात के अंदर कोई दम नहीं है। हदीस उसका रद्द करती है इस ख्याल का, इसलिए कि इन्हीं के स्टेज बनाए गए, अस्मा और रिजालिस वाले वलियों के नाम है जिनके नाम पर ये बुत बनाए गए, पहले वली गुजर जाते उसके बाद उनका नाम उनके नाम पर स्टेज बनाया जाए। ये देखो ऐसा नहीं होता कि पहले स्टेज बन गया बाद में वली आए, ऐसा थोड़ी है। लिहाजा ये कहना कि इन आयात से मुराद ये वली नहीं है बल्कि इससे मुराद बुत है पत्थर के, ये बिल्कुल गलत बात है। और आपको किसने हक दिया, अल्लाह ताला ने जिस चीज को आम रखा है आपने बिला दलील उसको खास कैसे किया, आप शारे हैं, आप अल्लाह हैं, आप रसूल हैं, आपने कैसे कहा कि यहां ये आपको किसने इख्तियार दिया कि किसी आयत को आप बोलियों के लिए बोलिए और किसी आयत को आप पत्थर के लिए बोलिए, जब बात आम है तो इस आम को खास आपने कैसे किया, आपको किसने इख्तियार दिया, आपको शर्म नहीं आती। जी इसी का नाम शिर्क। और एक बात याद रखो, बाद लोग धोखा देते हैं क्या कि भाई कहते हैं कि दूसरों से मदद ना मांगा जाए, मौलाना ये जो है मदद मांग रहे हैं ये इससे गिलास से प्यास बुझाने के लिए, देखो हाथ इस्तेमाल कर रहे हैं गिलास इस्तेमाल कर रहे हैं तो मदद मांगना, वो बेचारे आते हैं अभी बोतल में सिर्फ पानी निकाल के इसके अंदर डाल देते, मदद कर रहे हैं मेरी है, ये धोखा देने वाली बात है। गौर से देखो, एक जहाज, गौर से सुनो, एक जहाज समुंदर में कहीं फंस गया, उसे रास्ता नहीं मिल रहा, अब वो क्या करता है कैप्टन, जहाज का शिप का कैप्टन वायरलेस उठाकर और वायरलेस उठा करके 200-250 किलोमीटर या उससे करीब की जो बंदरगाह है वहां के अमले से, वहां के क्रू से और वहां के ऑफिसरान से रास्ता काम करता है कि देखो हम भटक गए हैं, हमारे जहाज को रास्ता नहीं मिल रहा है, लिहाजा फौरी तौर पर मदद भेजिए। ये मदद मांगना माताहतल असबाब है, इसलिए कि बीच में वायरलेस है, बीच में वायरलेस है जी, और एक दूसरे की बात को सुन रहे हो वायरलेस के जरिए, लिहाजा इस तरीके की मदद मांगना जायज है जो माताहतल असबाब हो, मेरा हाथ यहां तक पहुंच सकता है, मैं मेरी आवाज वहां तक पहुंच सकती है, लिहाजा मैं उनको पुकारू तो वो आ सकते हैं, लेकिन जो आदमी डूब चुका हो मनोमन मिट्टी के नीचे चला गया हो वो कैसे सुनेगा। देखो बड़ी प्यारी बात, एक आयत करीमा पढ़ी मैंने, अब बड़े दिनों के बाद उसका मतलब समझ में आया, आज आपको समझाता हूं। ये सूरह नम लिखा है, सूरह चींटी, सूरह चींटी नम, नम माने चींटी, आयन, यमन में से व्यापार से शुरू होती है और पाव भर 20 व्यापार में जाती है,
एक आयत करीमा जो बहुत गौर से अल्लाह ने फरमाया इन्नका ला तस्मउल मौता वला तस्मउस सुम्मा दुआ इदा वल्लौ मुदबरीन। ऐ हमारे हबीब, आप मुर्दों को नहीं सुना सकते, मुर्दों को आप नहीं सुना सकते। अच्छा आगे फरमाया वला तस्मउस सुम्मा दुआ, आप बहरों को नहीं सुना सकते, बहरों को नहीं सुना सकते। मैं सोचा करता था कि अल्लाह ने कह दिया कि भाई आप मुर्दों को नहीं सुना सकते, बात खत्म थी, आगे ये कहने की जरूरत क्या, तुम बहरों को नहीं सुना सकते। हमारे हबीब आप मुर्दों को नहीं सुना सकते। अच्छा वला तुस्मिउ सुम्मा दुआ, और आप बहरों को नहीं सुना सकते। तो परेशान था कि मुर्दों को नहीं सुना सकते, ठीक है बात खत्म हो गई, ये आगे वला तुस्मिउ सुम्मा दुआ, आप बहरों को नहीं सुना सकते, ये कहने की क्या जरूरत है। हाँ बाद में ये उगता कूदा कि पहला टुकड़ा दावा है और दूसरा टुकड़ा उसकी दलील है। दावा यह तुम मुर्दों को नहीं सुना सकते, दलील यह तुम बहरों को नहीं सुना सकते। मतलब एक बहरा है, पहले से पूछिए, अरे भाई तू काम वाम करता है? बोला हाथ है चलते हैं, चलते हैं। पैर है चलते हैं, चलते हैं। सोचता है तू? सोचता हूं। खाता है? खाता हूं। शादी ब्याह करता है? बच्चे भी है? बोले हाँ। खेती बाड़ी भी कर लेता है? बोले हाँ। कमी क्या है तेरे अंदर? अभी इस बात को समझने से पहले एक चीज सुना देता हूं। आम तौर पर देखो, बहू कभी बेटी नहीं होती और सास कभी मां नहीं होती, इल्ला माशाल्लाह। अगर अल्लाह तबारक तआला दिल जोड़ दे तो बास बहुओं बेटियों से भी बढ़कर हो जाती है और बास साथ मां भी मां की तरह भी हो जाती है, लेकिन अक्सर ऐसा नहीं होता। एक बुढ़वा बेचारा मरने के करीब था, सबसे ज्यादा तकलीफ बहू होती कि ये खांसने वाला ये कब यहां से टलता और जगह खाली करता है। बहू ला पापा चाय नहीं दिया बेटा, ला रहे परेशान करते। एक दफा आई देखा तो हिलडुल नहीं रहे, अरे क्या हुआ, ये चल निकले तो नहीं? देखा तो सांस वास नहीं चल रही है, आवाज दे रही है तो बूढ़ा जवाब नहीं दे रहा है। खुश हो गई, भला गई, लेकिन अब कंफर्म कर लेना चाहिए कि भाई ये सचमुच चल निकले या अभी है। डॉक्टर को बुलाया गया, डॉक्टर भी बड़ा शौक था, उसने गौर से देखा, कहा कि इसके दोनों पैर पहले ही की तरह है, इसके दोनों हाथ भी पहले ही की तरह है, इसकी दोनों आंखें वैसे ही है, इसके बाल भी। तंग आकर के बहू ने पूछा, अरे साहब डॉक्टर साहब सारी चीजें वैसे ही है तो गड़बड़ी क्या है? बोले सिर्फ जान निकल गई है, सिर्फ जान निकल गई बोलता है। अरे वही तो असल है, जान ही तो असल थी, अब क्या रह गया, अब क्या रह गया? वो हाथ मौजूद हो, पैर मौजूद हो, आंख मौजूद हो, सब कुछ मौजूद हो, अब उसे क्या फायदा, सब बेकार, एक चीज चली गई खाली, जान। वही अल्लाह फरमा रहा है बहरे के पास सब कुछ, समझ गए ना, हाथ भी है, पैर भी है, सोच भी है, दिमाग भी है, सब कुछ है, सिर्फ कान नहीं है। अल्लाह फरमा रहा है कान ले लूं तो नहीं सुना सकते, जान ले लूं तो कैसे सुनाऊं? नहीं समझ में आया? लेकर जाओ, कुरान की बात है ये, कान ले लूं तो नहीं सुना सकते चलते फिरते आदमी को, और जान ले लूं तो कैसे सुनाऊंगा? कान और जान का काफी याद रहेगा ना, कान ले लूं तो नहीं सुना सकते, जान ले लूं तो कैसे सुनाऊं? यही तौहीद है। अल्लाह ने फरमाया वमन अज़ल्लु मिम्मन यदउ मिन दूनिल्लाहि मन ला यस्तजीबु लहु इला यौमिल क़ियामति वहुम अन दुआइहिम गाफिलून। जी उस आदमी से गुमराह कौन हो सकता है, उस आदमी से ज्यादा गुमराह कौन हो सकता है जो ऐसे लोगों को पुकारता है जो कयामत तक उसकी पुकार का जवाब ना दे सके और वो उनकी पुकार से गाफिल। अल्लाह हमारी आवाज तक नहीं पहुंच रही। कितने लोग हैं जो अल्लाह को छोड़ करके दूसरों से मांगते हैं। और अभी मैंने बताया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, जो दिख रहा था अब दिख नहीं रहा है, दिखने के बाद जो न दिखाई दे वो इबादत के लायक नहीं होता। पीर साहब भी दिखाई दे रहे अब दिखाई नहीं दे रहे, इबादत के लायक वही है जो दिखाई न देता हो और मरने के बाद दिखाई दे, अभी जन्नत में।
तो ये तौहीद, तौहीद ये शिर्क का पुर्जा है। अगर आप तौहीद लेकर नहीं गए, सब कुछ लेकर के आप जाइए, आपके पास कुछ भी नहीं है। और तौहीद लेकर के जाइए, अगर कुछ अमाल गड़बड़ है तो कॉम्प्रोमाइज हो सकता है, अल्लाह तबारक तआला बख्श सकता है, लेकिन सब कुछ लेकर के तौहीद आपकी गड़बड़ है तो कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं, चाहे आपका नाम अब्दुल्ला अब्दुर्रहमानी को, ये भी खतरनाक चीज है। अच्छा, इसके मुकाबले में ये तो ला इलाहा इल्लल्लाह के खिलाफ, अगर कोई आदमी शिर्क करने लगे तो उसके पास ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं। अच्छा, अब मोहम्मद रसूलुल्लाह, मोहम्मद अल्लाह के रसूल, अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ दिया अगर आदमी कुछ और ले लेता है तो ये बिदात है। एक वाकया बयान करता हूं मैं, पहले वो हदीस सुनी, हदीस हदीस सरा वान नाफई अन रजुल अतस इला जम्द इब्न उमर फकाल अलहमदुलिल्लाह वसलाम अला रसूलिल्लाह قال ابن عمر وانا اقول الحمد لله والسلام على رسول الله وليس هكذا علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم علمنا ان نقول الحمد لله على كل حال رواه الترمذي في كتاب الادب حضرت امام الترمذي الترمذي الشريف كتاب الادب کے اندر یہ روایت اسی طریقے سے لایا راوی حضرت امام نافع امام نافع کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عمر جو ایک صحابی ہیں وہ بیٹھے ہوئے تھے ان کے پاس کئی لوگ تھے एक आदमी वहां जो बैठा हुआ था उनके पास अचानक उनको छींक आई आकाश आकाश पर स्नीज छींका आज छींक आई। अच्छा छींक आई तो उसने क्या कहा अल्हम्दुलिल्लाह व सलाम अला रसूलिल्लाह क्या बढ़ाया उसने अल्हम्दुलिल्लाह के साथ क्या बढ़ाया सलाम अला फौरन हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर ने टोक दो कहा कि वानाकूल अल्हम्दुलिल्लाह व सलाम अला रसूलिल्लाह मैं भी बोलता हूं अल्हम्दुलिल्लाह व सलाम अला रसूलिल्लाह लेकिन वैसे हकद अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छींक के मौके पर नबी ने हमें वो नहीं सिखाया जो तुमने आगे बढ़ाया अल्लमना नकूल अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आल छींक के मौके पर सिर्फ नबी ने हमें अल्हम्दुलिल्लाह सिखाया तूने आगे क्यों बढ़ाया। इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह के रसूल ने जो दुआ दी है जो इबादत दी है अगर आदमी उसके अंदर कमी पेशी कर लेता है इसी कमी पेशी का नाम बिदात है। कितने लोग हैं जिन्होंने कमी पेशी कर डाली है ये बिदात भी बड़ी खतरनाक है। अब कितनी खतरनाक है आइए एक हदीस देखते हैं शिर्क की तरह ये बिदात भी कितनी खतरनाक है। अगर आदमी के पास तो लाइला अगर आदमी के पास शिर्क आ जाए तो लाइला इल्लल्लाह गुम और बिदात आ जाए तो मोहम्मद रसूलुल्लाह गुम जी। और कितनी खतरनाक है ये बिदात नई नई चीजें निकाल लेना शरीयत में जो नहीं थी पहले सहाबे किराम के जमाने में हदीस हदीस इस तरह وعن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله حجب التوبه عن كل صاحب بدعه حتى يدع بدعته رواه الترمذي في الترغيب والترهيب وقال الالباني هذا حديث صحيح يعني صحيح انس بن مالك سے اور ترغيب والترهيب کے اندر امام بخاری سے حدیث لائے راوی حضرت انس بن مالك حضرت انس فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الله حجب التوبه عن كل صاحب بدعه हर साहेब बिदात की तौबा को छुपा देता है हर बिदाती की तौबा को छुपा देता है उसकी तौबा को कबूल नहीं करता हत्ता यदा बिदात हो जब तक कि अपनी बिदात को छोड़ ना दे जब तक बिदात को छोड़ ना दे तब तक अल्लाह उसकी तौबा कबूल नहीं करता। देखिए कितनी खतरनाक चीज है आदमी दुआ मांगता जाए तौबा करता जाए तौबा ही कबूल नहीं होती बिदाती कितनी खतरनाक चीज है आदमी की तौबा कबूल ना हो कितनी खतरनाक बात है और बिदाती की तौबा अल्लाह कबूल ही नहीं करता लिहाजा जिस तरीके से शिर्क से बचना जरूरी है ताकि ला इलाहा इल्लल्लाह महफूज रहे उसी तरीके से बिदात से बचना भी जरूरी है ताकि मोहम्मद रसूलुल्लाह महफूज रहे। कुछ लोगों ने ला इलाहा इल्लल्लाह गुम कर दिया कुछ लोगों ने मोहम्मद रसूलुल्लाह गुम कर दिया ला इलाहा इल्लल्लाह जिन्होंने गुम कर दिया शिर्क में चले गए और मोहम्मद रसूलुल्लाह जिन्होंने गुम कर दिया वो बिदात में चले गए। बाज लोग हाँ तो मैं ये समझा रहा था कि भाई बाज लोग कहते हैं मदद लेते हैं अरे भाई मदद लेते हैं भाई उनको मैं पुकार रहा हूं वहां तक मेरी आवाज पहुंच रही है तो ये तो दुनिया के दस्तूर है अल्लाह तबारक व तआला ने कहा तो तआवन अल बिर व तक्वा एक दूसरे का सहारा लो एक दूसरे की मदद करो अच्छाई के ऊपर ये बात हतल असबाब है आपकी आवाज उन तक पहुंच रही है आपकी आवाज को सुन रहे हैं आपकी मदद कर सकते हैं लेकिन एक आदमी यहां नहीं है और मैं पुकार रहा हूं बीच में कोई वास्ता नहीं है ये माफोकल असबाब है हराम है इसी का नाम शिर्क है ये फर्क महरूज नहीं रखते लोग। अच्छा बाज लोग बिदात के बारे में भी ये दलील पेश करते हैं जैसे शिर्क के बारे में पेश करते हैं ऐसे दलील पेश करते हैं कि नबी के जमाने में साइकिल नहीं थी अब साइकिल पे चढ़ ले लो नबी के जमाने में गाड़ी नहीं गाड़ी में वो कर रहे नबी के जमाने में रिजर्वेशन नहीं होता था नबी के जमाने में ये नहीं होता नबी के जमाने में भक्ति नहीं थी। इस सिलसिले में हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से एक रिवायत हदीस बार आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा कालत ان رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع اصواتا فقال ما هذه الاصوات فقالوا ان نحن يوترون يا رسول الله
فقال لو لم يفعل لسرق فلم يبدر عام ابني فقرد الشيسا فقال اذا امرتكم شيئا من دنياكم فشاركم به واذا امرتكم من دينكم فالي رواه احمد في مسند حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس بیٹھے ہوئے تھے اچانک آپ نے کچھ آوازیں سنی He heard some voices. And رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمے آسمو آتا کچھ آوازیں سنی آپ نے باہر آ کر کے پوچھا بھئی آوازیں کیسے آ رہے ہیں مہادی رسول What are these voices? یہ سانس کیسے ہیں آوازیں کیسے ہیں کہا کہ اللہ کے رسول کو کھجوروں میں گابہ کر وہ مونس کھجور اور نر کھجور دونوں کو ملا کر کے پلانٹ کرتے ہیں کچھ تو بھی وہ فرٹیلائزیشن کا ایک طریقہ تھا تلقین کا وہ کچھ کرتے تھے جیسے وہ قلم کرتے ہیں آج کل تو اگر آپ رتنا گیری چلے جائیں تو وہ پرانے پیڑوں کو دیکھتے ہیں پرانے پیڑوں کو کہیں سے ایسے کٹ کر کے اور اس کے بعد وہ نئے کسی ہاپس کے آم کی قلم ایسے لگا دیتے ہیں اور پورا پیڑ ہاپس بن جاتا ہے یہ نئی ٹیکنیک چل رہی ہے پوری اور بوٹنی پڑھنے والے طلبا اس میں بہت آگے جا رہے ہیں بہت آگے جا رہے ہیں تو یہ اس طریقے کی تلقین کرے گا کہ یہ سب کیا ہے بولے اللہ کے رسول ایسا ایسا کرتا ارے بولے نہ کرے کبھی چلتا الگ الگ کرتا انہوں نے نہیں کیا پوری فصل تباہ ہو گئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس سے گزرے پوچھا وہ تمہاری فصل کا کیا ہوا کہا کہ اللہ کے رسول آپ نے کہا تھا کہ الگ الگ کریں ہم لوگوں نے جیسا کرنا تھا ایسا نہیں کیا آپ کے بتانے پر کر دیا پوری فصل تباہ ہو گئی آپ کے کہنے پر کر دیا پوری فصل تباہ ہو گئی آپ نے فرمایا دیکھو یہ اصول اذا امرتکم شیئم من دنیا کو اگر میں تمہیں کسی بات کا حکم دوں جس کا تعلق دنیا سے ہے پشار حکم دوں مانو یا نہ مانو تم اپنی بھی بات کر سکتے جیسا چاہو میں اصل تمہارے لیے ویسا کرو میری بات ماننا ضروری نہیں ہے وَإِذَا أَمَرْتُكُمْ شَيْئًا مِنْ دِينِكُمْ اگر میں دین کے بارے میں کوئی بات کہوں فَإِلَيَّا تو پھر میری طرف بھاگ جاتا ہے اور کہیں نہیں جا سکتا یہاں آپ نے دین اور دنیا دونوں کو فرق کر دیا سائیکل کا تعلق دنیا سے ہے ہیلی کاپٹر کا تعلق دنیا سے ہے اس لائٹ کا تعلق دنیا سے ہے اس اسٹریس کا تعلق دنیا سے کیوں ملا رہے دونوں کو آپس میں یہ مدد لینا یہ کرنا وہ کرنا وہاں شرک میں ملا دے رہے ایک مثال اور بدعت میں بھی ایک مثال ملا دے رہے اس کا مطلب ہے شیطان نے یہ دونوں مثالیں سجا دی ہے تاکہ آدمی بدعت کے اوپر قائم رہے تاکہ آدمی شرک میں مبتلا رہے اور ایک آدمی لا الہ الا اللہ کر دے دوسرا آدمی محمد رسول اللہ تو ہمیں خیال رکھنا ہے کہ جس طریقے سے ہمیں شرک سے بچنا ہے اسی طریقے سے ہمیں بدعت سے بھی بچنا ہے ایک بات اور رہ گئی تھی جسے ہم بتا رہے چاہ رہے ہیں کہ توحید اور رسالت کتاب اللہ اور سنت رسول ایک ہی چیز لے کر کے آدمی اس ایک راستے کے اوپر چلتا ہے مندر پر پہنچے گا جس کا نام صراط مستقیم ہے میں نے بتایا تھا اللہ ایک پھر ریپیٹ کر لو اللہ ایک رسول ایک کتاب اللہ ایک کعبہ ایک راستہ صراط مستقیم ایک منزل ایک جنت میرا رب کہاں ملے گا حضرت ہود علیہ السلام کے بیان کے مطابق صراط مستقیم پٹھی ہے اچھا اور اس راستے پر چلنے والا ہمیشہ ایک گروہ ہوگا وہی بخشا جائے گا آئیے ذرا اس کی سائنس اور اس کی علامتیں دیکھ لیں آئیے حدیث پڑھتے ہیں وہ علامت ہے جس کے اوپر فٹ ہو جائے وہی وہ فرقہ ہوگا جو اس راستے پر چل کر سیدھا جنت میں جانے والا حدیث اس راستے مان صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قول لا يزال طائفة من امتی منصورین على الحق منصورین لا يزرهم من خالفهم حتى ياتي امر الله عز وجل رواه ابن ماجہ فی کتاب المقدمہ فی باب اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ فرسٹ پہلو کے اندر ابن ماجہ شریف کے اندر پہلی ہی جلد کے اندر کتاب المقدمہ کے اندر یہ روایت لائے اور راوی مشہور صحابی حضرت صوبان ہے پوری روایت میں پڑھ دی پوری حدیث پڑھ دی حضرت صوبان فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يزال طائفة من امتی برابر رہے گا ایک فرقہ برابر رہے گا ایک مطلب نبی کے زمانے میں بھی رہے گا صحابہ کے زمانے میں بھی رہے گا اب بعد میں اگر کوئی کہے کہ بعد میں آ کر کے کوئی فرقہ بنا ہے تو اس دائرے میں نہیں آتا اس لیے کہ لا يزالوں کے اندر برابر رہے گا کانٹینیوس لا يزالوں کا مطلب کانٹینیوس نبی کے زمانے میں بھی رہے گا اور فرقے وغیرہ تو بہت بات بھی بنے نا اب سوال یہ ہے کہ برابر رہے گا تو وہ کون سا فرقہ ہے لا يزال برابر رہے گا اور وہ بھی طائف ہے تو ایک ہی فرقہ ہوگا جی لا يزال طائف من امتی میری امت کا اچھا على الحق حق کے اوپر ہوگا اب آپ پوچھیں گے کہ حق کس کو کہتے ہیں آئیے پہلے دیکھ لیں حق کس کو کہتے ہیں سورہ محمد پڑھیے
उसकी दूसरी आयत अल्लाह ने फरमाया वल्लदीन आमनू वअमिलुस सालिहात वआमनू बिमा नुज़िल अला मुहम्मद वहुवल हक जो मैंने अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया वही हक अल्लाह इसका मतलब नबी पर जो कुछ नाजिल हुआ है वही हक है नबी पर क्या नाजिल हुआ नबी पर क्या नाजिल हुआ कुरान तो कुरान हक है अल्लाह की किताब अच्छा हदीस भी क्या हक है जी हाँ हदीस पढ़िए हदीस किस तरह मार अब्दुल्लाह बिन अमर रजी अल्लाह तआला ने कहा كنت اكتب كل شيء اسمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم اريد حفظه فنهتني قريش وقال اتكتب كل شيء تسمعه ورسول الله صلى الله عليه وسلم بشر يتكلم في الغضب والرضا فامسكت عن الكتاب فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فاومى باصبعه الى فيه فقال اكتب فوالذي نفسي بيده ما يخرج منه الا حق رواه ابو داود في كتاب العلم حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ میں نبی کی کوئی بات سنتا یا کرتے دیکھتا تو لکھ لیتا کیا کرنے کے لیے اريد حفظ تاکہ میں اس کو یاد کروں اچھا تو قریش کے لوگوں نے منع کیا تھا کیا کرتا اکتب كل شيء اسمعه من رسول نبی کو کوئی بھی کام کرتے دیکھتا لکھ لیتا کوئی بھی بات بولتے دیکھتا لکھ لیتا अरे नबी बशर है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर हूं यतकल्लम फिल गज़ब व रज़ा कभी गुस्से में बोलते हैं कभी खुशी में बोलते हैं तो गुस्से की बात भी लिख लेता है कई दफा हम सब तो अनिल किताब मैं लिखने से रुक गया लेकिन मेरे दिल में खलिश थी कि मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को लिख लिया करता था याद करने के लिए इन्होंने तो नया काम बता दिया कुल खुद नबी से पूछता हूं जाकर फ़ज़कर बिज़ाली के लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और मैंने कहा कि अल्लाह के रसूल आपकी हर बात को मैं लिख लेता हूँ लेकिन कुरैश के लोग ये बोलते हैं कि आप बशर हैं आप कभी गुस्से में बोलते हैं और कभी खुशी में बोलते हैं तो कहीं गुस्से में लिखी हुई बात गलत ना हो जाए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी लिखा टुकड़ा लिखा औमा बिस्बही इला फीही हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अमर ने आस की बात सुनकर के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मुश्त मुबारक से अपने होठों की तरफ इशारा किया और कहा उक्तुब लिख والذي نفسي بيده قسم الذات جس کے ہاتھ میں میری جان ہے ما يخرج منه الا حق میری زبان سے جو کچھ نکلتا وہ حق ہے اس کا مطلب اللہ نے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا وہ قران اور نبی کی زبان وہ حق اور حق یعنی قران اور نبی کی زبان سے جو چیز نکلے وہ حق اس کا مطلب حق دو ہی چیزیں ہیں ایک قران اور ایک حدیث اور دونوں مل کر ایک ہو جاتے ہیں اب دیکھیے قران بھی حق جیسے کہ قران سے ثابت والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق محمد صلى الله عليه وسلم کا جو نازل ہوا وہ حق اچھا اس حدیث سے معلوم ہوا ما يخرج من الله میری زبان سے جو کچھ نکلتا وہ حق یعنی حدیث جو زبان سے نکلے نبی کے وہ حق اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کتاب نازل کی گئی وہ بھی حق یعنی حق نامہ سے قرآن اور حدیث کا یہ قرآن سے ثابت اور حدیث سے ثابت ہے یہ حق تو ہی چیز ہے قرآن اور حدیث اب یہ دو چیزیں لے کر کے چل رہا ہے اب علی الحق برابر رہے گا ایک فرقہ صحابہ کرام کے زمانے میں رسول کے زمانے میں اچھا ایک ہی فرقہ ہوگا دو تیسری علامت علی الحق قرآن اور حدیث کے اوپر ہوگا اب دیکھو کون قرآن اور حدیث پر ہے کتاب اللہ سنت رسول پر کون ہے پہچان مل جائے گی اچھا منصورین اللہ کی طرف سے مدد ہوتی رہے گی کہیں گلی میں دو چار ہوئے دس ہو جاتے ہیں دس سے بیس ہو جاتے ہیں پچاس ساٹھ ہو جاتے ہیں ایسے بڑھتے رہتے اللہ کی مدد جن کے اوپر ہے دیکھ لو منصورین کون اور دوسرے لا یضرهم من خالفهم مخالفین ان کے خلاف بولتے رہیں گے قادیانی ہیں یہ جو ہے یہ کافر ہیں یہ مشرک ہے یہ گمراہ ہے برابر مخالفت کرتے رہیں گے لیکن لا یضرهم ان کو کوئی تکلیف نہیں پہنچا سکتے حتی یاتی امر اللہ عز و جل اور یہ فرقہ قیامت تک رہے گا نبی کے زمانے سے لے کر کے قیامت تک قیامت قیامت یہ فرقہ رہے گا اب یہ کس کے اوپر فٹ ہوتی ہے حدیث آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ لو بلا تعصب کے بلا جمود کے بلا تنگ نظری کے فٹ کر لو کون لوگ ہیں وہ جو یہ ساری باتیں چھ سات جو علامتیں جو سائنس بتائی گئی ہیں سائنس مانے سائنس نہیں SIGN سائنس جی علامت علامتیں جو ہیں وہ کن کے اوپر فٹ ہوتی ہیں آپ اس حدیث کا اہم دیکھ لیں اور حق کے بارے میں بھی وضاحت ہوگی کہ حق کس کو کہتے ہیں اللہ اکبر بہت ساری باتیں آپ کے سامنے آئیں میرا خیال ہے کہ اس کو بار بار ریمائنڈ کر کے آپ سنیے تو نئی نئی چیزیں آپ کے سامنے آئیں گے بہت ساری باتیں ہوں گی کتنا یاد کر لیں کافی ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین میں بھی تھک گیا ہوں لگتا کہ آپ بیٹھے بیٹھے تھک گئے ہیں آپ نہ تھکوں لیکن میں تھک گیا ہوں اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين
तकरीर कुरान और हदीस का निचोड़ जो उन्होंने हमारे सामने पेश किया है, अगर हमने दिल की गहराइयों से सुना है तो हमें दो बातें मिली होंगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन की बेशुमार नेमतों में सबसे बड़ी नेमत सिरात मुस्तकीम, और सिरात मुस्तकीम पर चलने के लिए जो सबसे अहम जरिया है वो तौहीद। ये दोनों चीजें अगर हमारी समझ में आ गई, अगर हमने दिल पे बैठा लिया, तो यकीनन हमारी दुनिया भी संवर जाएगी, आखिरत भी संवर जाएगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें सुनी हुई बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इस मौजू के तहत अगर आप हजरात में से किसी को कोई सवाल करना हो तो दाएं और बाएं, स्टेज के दाएं तरफ और बाएं तरफ माइक है, आप 15 मिनट के अंदर अंदर अपना सवाल पेश कर सकते हैं। एक बार और मैं अर्ज करूं कि अगर इस मौजू के तहत आप हजरात में से कोई कुछ सवाल करना चाहते हो तो स्टेज के दाएं तरफ और बाएं तरफ माइक का इंतजाम है, 15 मिनट के अंदर अंदर आप अपनी बातें रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। एक ही सवाल करना था कि इस्लाम से जो मुहर्रम जिस तरीके से मनाते हैं यहाँ पर लोग, या जो भी मैंने यहाँ देखा, तो मुहर्रम में इस्लाम से किस तरीके से जो है कि मनाने का दिया गया है, ये जरा शरीयत के मुताबिक। देखिए बड़ा अच्छा सवाल है, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा सवाल है। मदीना के शुक्र सुन रहे हैं आप, मक्का से हिजरत करके जब मदीना गए तो देखा कि यहूद वहाँ 10वीं मुहर्रम का रोज़ा रखते हैं, आशूरा। तो आपने उनसे पूछा कि भाई तुम लोग ये 10वीं मुहर्रम का आशूरा का रोज़ा क्यों रखते हो? तो उन्होंने कहा कि इसी दिन अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जरिए बनी इसराइल को फिरौन के पंजे इस्तिबदाद से, उसके जुल्म से नजात दी थी, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने रोज़ा रखा था, बनी इसराइल ने रोज़ा रखा था, लिहाजा हम भी अपने नबी के इत्तिबा में ये रोज़ा रखा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नबी नबी भाई होता है, जैसे तमाम नबी भाई हैं हजरत आदम से लेकर के सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सब अंबिया भाई हैं। तो आपने फरमाया कि हजरत मूसा मेरे भाई हैं, हम ज़्यादा मुस्तैद हैं, मुसलमान ज्यादा मुस्तैद हैं कि ये अमल करें और इस दिन रोजा रखें, ज्यादा आपने एक रोजा रखा। लेकिन आपने फरमाया कि अगर हयात ने मुझे मौका दिया अगले साल तो मैं यहूदियों की मुखालफत में एक और रोजा रखूं, लिहाजा अब अगर कोई आदमी रोजा रखे तो 10वीं और 9-10 इस तरीके से मिला करके आदमी दो रोजा रखे, यही मुहर्रम मनाने का तरीका है और हदीस पाक से यही साबित है। बकिया इसके अलावा जो कुछ किया जाता है इबादत के नाम पर, वो तमाम की तमाम चीजें बिदात के दायरे में आती हैं, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में नहीं थी, सहाबे किराम के जमाने में नहीं थी। मेरा ख्याल ये है कि अगर वो तकरीर पूरी की पूरी, मैंने वही कहा कि अगर तकरीर गौर से सुनी जाए तो मैंने इतनी तफसील से बयान कर दिया कि उस आईने में, उस तनाजुर में, उस पर्सपेक्टिव में आप तमाम चीजों का जायजा ले सकते हैं। इसलिए कि हमें यही हदीस मिलती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि भाई क्यों रोजा रखते हो, क्यों रोजा रखते हैं? तो हम भी रोजा रखेंगे इसलिए कि नबी नबी भाई होता है। आपने एक रोजा रखा और अगले साल के लिए कहा कि हयात ने वफा की, तो एक रोजा और रखेंगे ताकि यहूदियों की मुखालफत हो जाए। बकिया इसके अलावा कोई चीज आपने नहीं की, लिहाजा और कोई चीज करना ये तमाम की तमाम चीजें बिदात के दायरे में आती है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मेरा नाम मोहम्मद मंताज है और अल्लाह सुब्हानहु व तआला कुरान में सूरह अनआम आयत नंबर 14 में कह रहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए कि मैं वो पहला शख्स हूँ जिसने, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए कि अल्लाह का मुझे हुक्म है कि मैं पहला वो शख्स बोलूँ जिसने इस्लाम कबूल किया। तो क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही पहले शख्स हैं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया? अगर वो है तो क्या इस्लाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले नहीं था? नहीं नहीं, वो इस्लाम का मेरी नमाज तो तर्जुमा भी उन्होंने कर दिया था, शायद आपने तर्जुमा भी नहीं सुना। आप कह दीजिए कि मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, कुलि नसलाती व नुसुकी, मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, महया या वमाती, मेरा मरना, मेरा जीना, सब अल्लाह के लिए बराबर।
सब अल्लाह के लिए है। और उसके बाद ये कहा गया कि क्या मैं अल्लाह के अलावा किसी और रब को मैं तलाश करूं, मुझे इसी बात का हुक्म दिया गया है और मैं सबसे पहले इसकी इताअत करने वाला हूं। ये मतलब वहां इस्लाम, वहां इस्लाम अपने लोगों ही माने हुए, यानी असलम इस्लाम, इस्लाम का मतलब है गर्दन निहादन वकार, मैं इस उसूल के ऊपर अपनी गर्दन पहले रखता हूँ, ये मतलब है। मेरा नाम मोहम्मद इकबाल है और हमारे मोहल्ले में आपका काफ़ी झगड़ा चल रहा है इसकी बात की, अगर हमारे यहाँ कोई न्याय का चीज आता है तो जिसे हम लोग वापस कर देते हैं, हम लोग लेने से इनकार कर देते हैं, न्याय और पाते का कोई मिठाई होगा तो सारे लोग हम लोग बाईपास हम लोग उसके बारे में क्या करें, हम लोग पंची आदमी है। नहीं नहीं अब देखिए चूंकि मैं आपको मानते हैं, देखिए कुछ लोग तो हैं जहालत की बिना पर वो हकीकत को नहीं समझते, उनके सामने बिदात का मफहूम वाज़े नहीं है, उनके सामने शिर्क का मफहूम वाज़े नहीं है, उनके सामने इबादत का मफहूम वाज़े नहीं है कि भाई कोई चीज़ किसी के तकर्रुब के लिए दी गई तो वो हराम हो गई, अब वो हम कैसे इस्तेमाल करें। माँ उहिल्ले लिगैरिल्लाह, अल्लाह के अलावा जो चीज़ मंसूब हो जाए किसी नाम, किसी के नाम के साथ, वो चीज़ हराम है, उसको इस्तेमाल नहीं कर सकते आप। तो उनको आप कायल कीजिए कि जो आप कर रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ आप कैसे करने वाले हैं इसके, ये तो माँ उहिल्ले लिगैरिल्लाह के दायरे में है, अल्लाह के अलावा के नाम के साथ मंसूब है। और जहाँ तक झगड़ा लड़ाई की बात हो तो ऐसा कीजिए कि उसको ले लीजिए और फिर कहीं डाल दीजिए उसको, जो लड़ाई झगड़े की बात हो। बहरहाल पहले उनको समझाइए कि बिदात क्या है, शिर्क क्या है, इन तमाम चीज़ों की हकीकत उनके सामने वाज़ेह कीजिए और इन तमाम चीज़ों को इस्तेमाल तो आप कतई नहीं कर सकते, इसलिए कि वो जायज़ नहीं है, इसलिए कि वो गैरुल्लाह के नाम मंसूब है, माउल्लाह भी है, जायज़ नहीं हो। अब लड़ाई झगड़े का मामला है, जैसा माहौल हो उसी तरीके से आप मामले को डील कीजिए। मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं कब्र के पास सलाम कर सकता हूं? नहीं नहीं इतना है कि आपको हदीस भी आपको सुना दूं इब्ने अब्बास की, हजरत इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना की कब्रों के पास से गुजरे, मर्रा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बि कुबूरिल मदीना, मदीना के कब्रों के पास से गुजरे, गालिबन जन्नतुल बकी है, तो फाक बला अलैहि वजूह, और गौर से सुनिए, आपने उनकी तरफ अपना मुंह किया, अपना चेहरा उनकी तरफ किया, कब्रों की कब्र वालों की तरफ, ये सब कब्रें हैं, और उसके बाद आपने फरमाया अस्सलामु अलैकुम या अहले कुबूर, सलामती हो तुम पर ऐ कब्र वालों, यग़फिरुल्लाहु लना वलकुम अंतुम सलफुना वरहमु बिल असर, अल्लाह तुम्हें माफ करे, अल्लाह हमें माफ करे, तुम आगे चले गए हम तुम्हारे पीछे आने वाले। दर हकीकत ये जो सलाम है ये सलाम दुआ है, ये सलाम दुआ है, इस अकीदे के साथ नहीं कहा जाता कि भाई वो मेरी आवाज सुन रहे, ये कब्र के पास जाकर ही आप कहेंगे तो जायज होगा, आप घर से अगर ये बात कहें अस्सलामु अलैकुम या अहले कब्र तो जायज नहीं है, यानी वहां आप कब्र के पास जाकर उनके ऊपर सलामती की दुआ भेजिए, ये सलामी दुआ है, सलामी तहिया नहीं है कि उसका जवाब आ रहा है, इस अकीदे के साथ आदमी को अस्सलामु अलैकुम कहता है, ये मतलब है उसका, अस्सलाम वालेकुम या अहले कुबूर का मतलब हुआ ऐ कब्र वालों तुम्हारे ऊपर सलामती हो, ये दुआ है। क्या अल्लाह ने कुरान में अहले किताब को मुशरिक कहा है? ये अहले किताब को मुशरिक कहा है, जैसे कहा गया कि भाई قل يا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا, कि अहले किताब तौरात वालों इंजील वालों तुम एक ऐसे प्लेटफॉर्म पर आ जाओ, एक चीज पर इस पर आ जाओ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान मुश्तरक है कि हम अल्लाह के अलावा किसी की इबादत ना करें और अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करें, तो इसी पर तो आने के लिए उन्हें बुलाया गया, इसका मतलब वो शिर्क कर रहे थे, वो तीन मान करके, एक को तीन, तीन को एक मान करके, तो शिर्क के मुत्तकी वही रहते, तभी तो उन्हें कहा गया कि इस चीज के ऊपर तो आ जाओ, ये बुनियाद है कि हम अल्लाह के अलावा किसी की इबादत ना करें और उसके साथ किसी को शरीक ना करें, ये पहले पहले सवा था, इसी को पढ़ाने की दावत दी गई थी अहले किताब को, इसी के अंदर गड़बड़ी थी उनकी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम सर, मैं अली अफसर खान, एमए पॉलिटिकल साइंस सर, बिजनेस इज द सुन्नत ऑफ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बट हाउ मच चेक द प्रॉफिट इन बिजनेस सर, प्लीज जरा वाजे कीजिए, तो क्या जल्द उसको वाजे नहीं हुआ, क्या बयान करना चाह रहे हैं? ये बता रहे हैं, ये साहब बता रहा है कि तिजारत सुन्नत है, इसमें कितना नफा लेना जायज है? देखिए नफा के लिए कोई तायिन नहीं है,
इतना ही बताया गया है कि सामने वाले के सामने आप माल पेश कर दीजिए और आप उसकी कीमत बता दीजिए और सामने वाला उस कीमत पर राजी हो जाएगा, उस कीमत पर राजी हो जाएगा। अंतरा दिन बैन या यो लगीन आमनु ला ताकुलु बैनकुम बिल बातिल इल्ला अंतरा दिन बैन, तुम्हारे दरमियान रजामंदी हो जाएगी। किसी माल को आपने सामने पेश किया, आपने उसकी एक कीमत बता दी, जाहिर है उस कीमत के ऊपर अगर वो राजी हो जाता तो खरीद लेगा। और उसके बाद उलमा ने कुछ अहादीस की रोशनी में देखिए कि कैसे है, पूरी की पूरी मेरी इस मामला के ऊपर है कि बाजार भाव जो होता है, बाजार भाव से बहुत ज्यादा ना बढ़ा दे, बाजार भाव से इतना ना बढ़ा दे कि खरीदार कस्टमर किसी मुश्किल में मुबतला हो जाए, तो बाजार भाव से बढ़ाने की कोशिश ना करें। इसलिए कि अगर बाजार भाव से आप बढ़ाकर ले रहे तो अगरचे वो राजी है लेकिन बजाहिर राजी है, वो अंदर से राजी नहीं है, लिहाजा आप बाजार भाव से ज्यादा बढ़ा करके न ले। मैं सवाल ये पूछना चाहूंगा कि मैं अपने मुर्दों के इसाले सवाल के लिए कब्रों में फातिहा पढ़ने का क्या मतलब? देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है वो ये है कि आप उनके हक में दुआ फरमाएं। और नसई शरीफ वगैरह की रिवायत है कि अगर वलद सवाले नेक लड़का लड़की उसके लिए कुछ खैरात वगैरह करते हैं बगैर उसका नाम लिए हुए, तो जो भी अमल वो करेंगे अल्लाह तबारक व तआला बिला कमी के उसका सवाब उनको पहुंचाता रहेगा, वो कहने की जरूरत नहीं है। इसलिए कि हदीस में मौजूद है कि इंसान जब मर जाता है तो उसके सारे अमल खत्म हो जाते हैं, तीन चीजें पहुंचती रहती हैं, उनमें से एक सदका जारिया है, मस्जिद बना के चला गया, कोई अच्छा काम करके चला गया एक, और दूसरे कोई इल्म छोड़ करके चला गया, तकरीर छोड़ करके चला गया, लोग हिदायत पा रहे हैं किताब छोड़ करके चला गया, दो तीसरे औलदीन सवाल ही है, दो लोग कोई नेक औलाद लड़का हो या लड़की उसके लिए दुआ करे, तो दुआ करना ही यही सारे सवाल। और इमाम नसई वगैरह ने कहा कि अगर लड़का खैरात करता है और इसी तरीके से कुछ नेक काम करता है तो कुछ नाम लेने की जरूरत नहीं कि अब्बा की तरफ से मैं ऐसा कर रहा हूं, अम्मी की तरफ से ऐसा कर रहा हूं, वो जो भी नेक काम करेगा अल्लाह तबारक व तआला बगैर कमी किए हुए, वो हदीस में भी मुस्लिम शरीफ है कि अल्लाह तबारक व तआला बगैर उसकी उसके सवाब में कमी किए वो तमाम सवाब उसी तरीके से उनके माँ बाप को पहुंचाता है। सल्लम के पैदाइश के साथ उनके वालिद और वालिदा की वफात हो गई, तो क्या वो दीन पे थे या फिर दीन से पहले वो वफात हुआ, वो जन्नती है या जहन्नमी? देखिए ये सवाल तो मौजू से मुताल्लिक नहीं है, इससे पहले दोनों मर गए तो आपकी पैदाइश दोनों मर जाते पहले तो पैदा कैसे होते हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपके वालिद अब्दुल्ला ये आपकी पैदाइश से पहले इंतकाल कर गए थे, और जब आप चार साल के या छह साल के हुए तो मकाम अबुआ में छह साल की उम्र में आपकी वालदा मदीना से लौट रही थी और आपके साथ आपकी माँ भी यानी दाई तो मैमन वो भी साथ में थी, और मकाम अबुआ ही में आपकी वालदा का इंतकाल हो गया और आज भी मकाम अबुआ में आमिना की कब्र मौजूद है, बराबर है। तो गोया आप यानी आपकी पैदाइश से पहले आपके वालिद का इंतकाल हो गया और जब आप छह साल के हुए तो आपकी वालदा का इंतकाल हुआ। अब सवाल ये क्या आपके वालिद का क्या आपकी वालदा का क्या, सो इस सिलसिले में एक हदीस पेश कर देता हूं और ये रिवायत मुस्लिम अहमद की है। हदीस इस तरह वान अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم اين ابي, एक आदमी आता है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछता है कि अल्लाह के रसूल से सवाल कर रहा है, कहते पूछो कहा कि मेरा बाप कहां है, तो आपने फरमाया इन अबा का फिनार, तेरा बाप जहन्नम में है। अब वो चलने लगा मायूस होकर के, फलम्मा रा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माफी बजी, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके चेहरे को देखा कि बड़ा बेचारा मायूस हो गया कि मेरा बाप जहन्नम है, तो उसको बुलाया कहा इधर आ, कहा कि इन्ना अभी बाबा का फिन्नार, मेरा बाप भी जहन्नम है और तेरा बाप भी जहन्नम है। इसका मतलब ये कि अब्दुल्ला ने चूंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्लाम नहीं पाया और इससे पहले वो हजरत ईसा के दीन पर भी कायम नहीं थे, शिर्क वगैरह में मुब्तला थे, लिहाजा इस हदीस की रोशनी में कि इन्ना अभी बाबा का फिन्नार, मेरा बाप भी जहन्नम में और तेरा बाप भी जहन्नम है, ये तो हुआ बाप का मामला कि आपके वालिद भी उसी तरीके से जहन्नम में है जिस तरीके से अबू तालिब है और जैसे आपके चचा है। दूसरे आपकी माँ का मामला, तो इस सिलसिले में मैं हदीस आपके समय में आप ध्यान करूँ, टाइम नहीं है, मैं कह रहा हूँ दूसरी बार बुलाओ ना तो मैं पढ़ देता हूँ। अन अबी हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ाल, हज़रत अबू हुरैरा फरमाते कि दार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ब्र उम्मे ही, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने माँ की कब्र की ज़ियारत फरमाई और आप रोए और आपको देखकर सहाबा किराम भी रोए,
तो आपने फरमाया मैं इस वजह से रोया कि मैंने अपने रब से इजाजत मांगी, मैंने अपने रब से अपनी माँ के मफरत के लिए दुआ मांगनी चाहिए कि अल्लाह मुझे इजाजत दे कि मैं अपने माँ की बख्शिश के लिए दुआ करूँ, मुझे इजाजत नहीं दी गई, मुझे इजाजत नहीं दी गई। मैंने अपनी माँ की कब्र की जियारत की दुआ मांगी, सवाल किया तो कबूल हो गई। इसका मतलब यह है कि आपकी माँ के बारे में मगफरत की दुआ की इजाजत नहीं दी गई, इसका मतलब है वो भी अपने शोहर के साथ ही जाने लगी।